ओके थैंक यू। गुड मॉर्निंग ऑल, रेस्पेक्टेड प्रिंसिपल ज्ञानतोष कुमार झा, एआरएसडी कॉलेज, आईक्यूएसी कोऑर्डिनेटर डॉक्टर विनीता तुली, डॉक्टर मोहम्मद अतिकुल्ला, असिस्टेंट कंट्रोलर ऑफ पेटेंट्स एंड डिजाइन्स एट इंडियन पेटेंट ऑफिस दिल्ली, डियर फैकल्टी मेंबर्स एंड डियर स्टूडेंट्स, आई डॉक्टर एस शंकर सुब्रमण्यम, मैनेजर एंड कन्वीनर फॉर टेक्नोलॉजी बिजनेस इंक्यूबेटर सेंटर, एक्सटेंड माई वार्म वेलकम टू वन एंड ऑल प्रेजेंट हियर। Before starting with the program of the proceedings of the program, I would take a minute to brief you all about the Technology and Business Incubation Center, ARSD. With the support of Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises, ARSD has established a technology business incubator in its premises to support and encourage entrepreneurship among its students and faculties in 2015 and 16. With the establishment of this Center for Innovation and Entrepreneurial Leadership, CIEL, ARSD was the first college of university to have this technology business incubator in its premises. The objective was to support the spirit of entrepreneurship and a zeal for leadership and progressive business ideas among the students. Some of the thrust areas which we cover are waste to energy technology, e-waste, mobile computing, embedded systems, nanomaterials, composite technologies, renewable energy applications, chem informatics, research and technology development, material science, and others. Now, with this background, we have with us for today's program, Mohammad Atiqullah, sir, the Assistant Controller of Patents and Designs at Indian Patent Office, Delhi. He is a M.Tech in Molecular Engineering from IIT Delhi. He has qualified many competitive exams such as CSIR, NET, JRF, SPM, GATE, etc. He has successfully completed 1 year in WIPO and NIPO patent quality program in 2019. Presently, he is also a member of quality cell at IPO Delhi. This program has been organized by or under the aegis of NIPAM, National IP Awareness Mission, where we have the Intellectual Property of India, and it has been done by the Indian Patent Office, Delhi branch at present. So with this background of mine, I now welcome Mr. Mohammad Atiqullah, sir, to start with the program. Before just inviting, sir, I would like to inform all the students present here that for today's program, attendance link will be generated and will be sent during the program. So the students who are interested, those students who fill the forms will get their participant certificate from the IPO office because of the registration. So all the students are advised to be attentive in the class and try to benefit as much as possible. If I want to briefly to all about this program, then the main thing is the entrepreneurship program of ARSD College helps the students to convert their business ideas into a business form completely. Now, once we have a business, we always need to ensure that the ideas are completely intact and originally having their own copyrights. So today's IPR program will be beneficial for all the students who wants to convert their ideas into business and have their own copyrights with themselves. So this program will be really beneficial to all the students present, and also IPR will be useful in other R&D options also. So without wasting much of my time, I would like to now invite Mr. Mohammad Atiqullah, sir, to start the program. And really thank you, sir, for accepting our invitation on a very short notice. Please. Thank you, sir. Thank you very much for your kind words. Slide visible, sir? Slide is visible? Yes, sir. The slide is visible, sir. Okay. जैसा कि सर ने बताया, हम लोग आज इस वेबिनार में यहाँ पे क्यों हैं? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 8 दिसंबर 2021 को एक प्रोग्राम लेकर के आई है, दैट इज कॉल्ड NIPAM, नेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी अवेयरनेस मिशन। इस मिशन के तहत गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का मकसद ये है कि जो IPR है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, जिसके जो रियल क्रिएटर्स हैं, स्टूडेंट्स आप हैं, फैकल्टीज मेंबर्स हैं, जो इनका हब है वो कौन सा है, स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, जहां से IPR ज्यादातर जनरेट होती है। तो वहां हम स्टूडेंट्स के बीच में पहुंचे और लोगों को ये बतलाएं कि IPR क्या है और क्यों इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड उनका प्रोटेक्शन क्यों जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक डेटा बताता हूँ कि इस साल इंडिया में
पेटेंट एक आईपीआर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है। इस साल इंडिया में अप्रोक्सीमेटली 60,000 पेटेंट एप्लीकेशन फाइल हुए हैं। उन 60,000 पेटेंट एप्लीकेशन में 43% डोमेस्टिक एप्लीकेशन है, सिर्फ 43%, रेस्ट ऑल फ्रॉम अब्रॉड। एंड नाउ इन 43% ओनली 10% एप्लीकेशन आर फाइल्ड बाई अवर इंस्टीट्यूशन, जो कि हमारे जो रियल क्रिएटर्स है आईपी के, हमारे इंस्टीट्यूशन। ऐसे नहीं कि हमारे साइंटिस्ट अवेयर नहीं है, हमारे साइंटिस्ट कंपीटिंग वर्ल्ड में कंपीट नहीं कर सकते, हमारे बच्चे उतने इफिशियंट नहीं है, वी ऑल आर वेरी इफिशियंट, यू ऑल आर वेरी टैलेंटेड, बट अवेयरनेस की कमी से हमें कभी कभी यही पता नहीं होता कि आई हैव मेड एन आईपीआर, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी हमने क्रिएट किया है और उसका मुझे राइट चाहिए। तो गवर्नमेंट का ये विजन है कि क्यों ना हम स्कूल कॉलेजेस में जाकर के बच्चों को ये समझाएं और बतलाएं कि ये जो आप कर रहे हैं वो आईपीआर हो सकता है और उसको आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं। इसी मिशन के तहत हम इस वेबिनार में आज आपके सामने हैं। जैसे मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ बताऊं कि प्रॉपर्टी क्या होता है, जैसे इसमें नाम लिखा है ना आईपीआर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, प्रॉपर्टी लगा है प्रॉपर्टी, सो व्हाट डू यू मीन बाय द प्रॉपर्टी। जैसे प्रॉपर्टी होता है, एक तो प्रॉपर्टी आप समझते हैं जैसे आपके पापा के पास मकान है, आपके पास हो सकते हैं घर है, मोबाइल फोन है, लैपटॉप है, ये सब आपकी प्रॉपर्टी है। अगर प्रॉपर्टी का लिटरल मीनिंग देखेंगे तो एनीथिंग जिसपे आपका मालिकाना हक है, जो आपने ओन किया है एंड यू हैव अ लीगल राइट ऑन देम, आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आपकी चीज है, आपका लीगल राइट है, आप कह सकते हैं कि ये मेरी संपत्ति, मेरी प्रॉपर्टी है। प्रॉपर्टी दो तरह की होती है, टैंजेबल एंड इनटैंजेबल। टैंजेबल प्रॉपर्टी वो होता है जो हर कोई समझता है, जिसको हम फिजिकली देख सकते हैं, छू सकते हैं, टच कर सकते हैं, वो टैंजेबल प्रॉपर्टी होती है। और ज्यादातर समाज में टैंजेबल प्रॉपर्टी की बात होती है। जैसे आप टैंजेबल प्रॉपर्टी दो तरह की होती है, ये सब आप जानते हैं, मूवेबल एंड इमूवेबल। जैसे जो मूव कर सकता है, कार है, लैपटॉप है, मूव करा सकते हैं, ये आपकी प्रॉपर्टी है, टैंजेबल है। और इमूवेबल प्रॉपर्टी जिसको आप मूव नहीं कर सकते, जैसे हाउस है आपका, लैंड है, ये आप मूव नहीं कर सकते, दैट इज कॉल्ड इनटैंजेबल प्रॉपर्टी। लेकिन आज का जो मकसद है, आज इस वेबिनार का जो मकसद हम लोग यहाँ जो जमा हुए हैं, वह इनटैंजेबल प्रॉपर्टी के बारे में डिस्कस करना है, जो आपकी प्रॉपर्टी है, इंटेलेक्चुअल्स की प्रॉपर्टी है, एंड दैट इज कॉल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, और हिंदी में इसको हम बौद्धिक संपदा कहते हैं। तो ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होता क्या है, कहाँ से अराइज होता है? हर इंसान के पास माइंड है, दिमाग है, और उसमें कुछ ना कुछ आइडियाज आते रहते हैं। जब आप कोई चीज देखते हैं, जब कोई चीज आपको लगती है कि ये चीज प्रॉब्लम है, उसके लिए आप कुछ सोचते हैं, आपको आइडिया आता है, और ज्यादातर आइडियाज, बेहतरीन आइडियाज स्टूडेंट्स, रिसर्चर्स सबके माइंड में होते हैं। तो जो चीज जो आपके माइंड में आइडिया आता है, उन आइडिया को अगर आप एक्सप्रेस करते हैं, तो उस एक्सप्रेशन ऑफ दैट आइडिया इज सेड टू बी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। अब ये आइडिया बहुत तरीके से शक्ल में हो सकते हैं, किसी के माइंड में कोई इन्वेंशन हो सकता है, किसी के माइंड में कोई टेक्नोलॉजी हो सकती है, किसी के माइंड में, जैसे कोई बच्चा है वो कोई नॉवेल लिखना चाहता है, कोई पोम लिखना चाहता है, कोई आर्टिस्टिक वर्क करना चाहता है, आइडियाज की डिफरेंट फॉर्म हो सकते हैं। आइडिया कोई राइट नहीं है, बट एक्सप्रेशन ऑफ आइडिया इज राइट। तो एक्सप्रेशन ऑफ आइडिया होना चाहिए, तो उसकी राइट के शक्ल में आपको कर सकते हैं। और ये जो आइडियाज है किन फॉर्म में आता है, जब आपको आइडिया आता है तो उसमें डेफिनेटली आप उस काम को करने के लिए रिसोर्सेस चाहिए, आपको लेबर लगानी पड़ती है, ब्रेन का इस्तेमाल होता है, उसके बाद ये सभी एक फॉर्म में कलेक्ट होकर के आइडिया जो ब्रेन से डेवलप होते हैं, रिसोर्सेज चाहिए उनको करने के लिए, और मेहनत शर्त है, इन तीनों के कॉम्बिनेशन से मिलकर के जो प्रॉपर्टी बनती है, एंड दैट प्रॉपर्टी इज कॉल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज। सो नाउ इस स्लाइड के ऊपर ये चीजें लिखी हुई है कि वो जो आइडिया है जिनका आप एक्सप्रेशन किन फॉर्म में कर सकते हैं, उन फॉर्म्स के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है, और उन्हीं को बोलते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। जैसे आप पेटेंट, डिजाइन, ट्रेडमार्क, ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस, कॉपीराइट, सेमीकंडक्टर इंटीग्रेटेड सर्किट लेआउट, जो आपके माइंड में आइडिया है उनका जो एक्सप्रेशन है वो इन फॉर्म में प्रॉपर्टी के रूप में डेवलप करता है, जैसे स्लाइड के ऊपर लिखा गया। इन स्लाइड को हम एक एक करके सारे आईपीआर को, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को एक एक करके, ये जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी आपका है, एक एक करके इन कमिंग स्लाइड आई विल गोइंग टू डिस्कस, लेकिन आपको यहाँ पे एक स्लाइड पे इकट्ठे मैंने बताया कि ये आईपीआर है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। नाउ आपके घर में बहुत सारे ऑब्जेक्ट हो सकते हैं, उन ऑब्जेक्ट को आप देखिए, और देखने के बाद आपको लगेगा यू कैन इमेजिन कि किसी एक ही ऑब्जेक्ट के अंदर, किसी एक चीज के अंदर कितनी आईपीआर हो सकती है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे लैपटॉप है, लैपटॉप में आप यहाँ पे देख सकते हैं एक
डिजाइन बना हुआ देख रहे हैं आप यहाँ पे, एक एप्पल का फोटो आप देख सकते हैं, पिक्चर्स, दिस इज द एप्पल। तो यहाँ पे क्या है, ये जो ट्रेडमार्क है इसका एलईडी, इसके डिस्प्ले, इसमें टेक्नोलॉजी है, इसका इन्वेंशन हो सकता है, टेक्नोलॉजी है, पेटेंट है। बॉडी ऑफ द लैपटॉप एक पर्टिकुलर शेप में ये है, इसकी डिजाइन है, एप्पल साइन ट्रेडमार्क है। जब कोई चीज आप खरीदते हैं तो उस चीज को रन करने के लिए आप एक यूजर गाइडलाइन लिखते हैं कि हाउ दिस इंस्ट्रूमेंट इज गोइंग टू बी वर्क। तो जब आप एक गाइडलाइन लिखते हैं, दिमाग से सोच के लिखते हैं कि फर्स्ट स्टेप ये करना पड़ेगा, सेकंड स्टेप ये करना पड़ेगा, थर्ड स्टेप करना पड़ेगा, इसमें भी आपका माइंड लगता है। तो ये भी एक आप इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है और दैट इज कॉल्ड कॉपीराइट। और जब आप इसमें देखेंगे लेआउट इंटीग्रेटेड सर्किट डिजाइन, सर्किट जो है वो डिजाइन है, वो एक आईपीआर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। तो आप देख सकते हैं कि एक ऑब्जेक्ट के अंदर कितनी आईपीआर है, कितनी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, राइट। उसी तरीके से आप एक पेन देख लीजिए, रेनॉल्ड्स पेन आता है, आप देखा होगा अपने घर में रेनॉल्ड्स पेन। रेनॉल्ड्स पेन के अंदर क्या होता है, अगर आप उनका बॉल पॉइंट देखेंगे तो टेक्नोलॉजी है, इन्वेंशन है, पेटेंट हो सकता है उसका। रेनॉल्ड्स जो वर्ड है वो किसी पर्टिकुलर कंपनी का नाम है, वो हो सकता है कि उसका ट्रेडमार्क हो, स्पेसिफिक डिजाइन है उसका, हो सकता है कि डिजाइन आईपीआर। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि एक ऑब्जेक्ट में डिफिनेट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी हो सकती है और उसके लिए आप प्रोटेक्शन ले सकते हैं, अगर आपके माइंड में भी इस तरह का कोई आइडिया है तो। नाउ व्हाट आई वांट टू टेल यू कि व्हाई द प्रोटेक्शंस इज इंपॉर्टेंट, आईपीआर का प्रोटेक्शंस क्यों जरूरी है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट लेना क्यों जरूरी है। अगर आपके मन में इस तरह का कोई एक्सप्रेशन है, कोई आइडियाज का एक्सप्रेशन आपके मन में है, तो क्यों प्रोटेक्शन लेना जरूरी है, इस राइट में मैं आपसे बात करूंगा। एक छोटी सी बात है, सपोज कीजिए आपके टीचर ने कोई आपको असाइनमेंट दिया कि बच्चे आज आपको इस मशीन के ऊपर बनाना है, असाइनमेंट सबमिट करना है, या आपको कोई पोम लिखना है, या कोई आपको नॉवेल, कुछ भी लिखना है आपको, और कल को आपको असाइनमेंट सबमिट करना है। सपोज कीजिए आप दोनों एक ही रूम में, एक रूममेट है और आप भी एक रूम में रहते हैं, आपने पूरी रात जाकर के मेहनत की, सुबह में सो गए और फिर वो जो आपने पोम तैयार की थी वो ले जाकर के आपके फ्रेंड ने टीचर को असाइनमेंट सबमिट कर दिया, तो डेफिनेटली व्हाट यू फील, वो असाइनमेंट इतना अच्छा था, इतना पसंद आया टीचर को, प्रोफेसर को, कि उन्होंने उस बच्चे को बुलाकर के अवार्ड दिया और पूरी महफिल में उनको प्रेस किया। क्या आपको लगता है कि आप खुश होंगे कि दुखी होंगे, कैन यू टेल मी, मैसेज कर सकते हो तो बताइए आपको कैसा फील होगा, हाउ डू यू फील जब आपका वर्क, आपका किया हुआ काम कोई दूसरी को प्रशंसा मिले, कोई दूसरी को उसकी हौसला अफजाई मिले, उसका वाहवाही हो, उसकी चारों तरफ जयकार हो, तो किसको अच्छा लगेगा, आपको अच्छा लगेगा, आप अंदर ही अंदर घुटन महसूस करेंगे, आपको लगेगा कि ये तो मेरी प्रॉपर्टी थी लेकिन इसने चुरा करके उसको पब्लिश कर दिया या टीचर को दिखा दिया, डेफिनेटली आपको अच्छा फील नहीं होगा, बुरा फील होगा। उसी तरीके से आप देखिए कि ये प्रोफेसर हैं, इनके पास एक अच्छा सा रिसर्च वर्क था लेकिन ये पब्लिश कराना चाहते थे, उससे पहले इनका नोट्स चोरी करके किसी ने पब्लिश कर दिया अपने नाम से, सो कैसा फील होगा आपको। सो डेफिनेटली अगर आपके माइंड में कुछ भी इस तरह का नॉवेल वर्क है, कुछ भी आप आइडियाज आपके पास है और उन आइडियाज का आपने एक्सप्रेशन किया हुआ है, तो उनका प्रोटेक्शन लेना बहुत जरूरी है। अगर आप प्रोटेक्शन नहीं लेंगे तो उनको कोई दूसरा मिसयूज करेगा और आप ये साबित नहीं कर पाएंगे कि ये हमारी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी थी, ये आपकी प्रॉपर्टी है। अपनी प्रॉपर्टी को पहचानिए, इसलिए पहचानिए चूंकि आप जानते हैं कि आपका घर है, आपके घर में कोई नहीं आ सकता, आपका लैपटॉप को कोई नहीं छू सकता, आपका मोबाइल है क्यों नहीं छू सकता, इसीलिए आप छूने भी नहीं देंगे, क्यों, चूंकि आप जानते हैं कि हमारी प्रॉपर्टी है और आपकी प्रॉपर्टी है तो आप उसमें मालिकाना हक समझते हैं और ये हमारी प्रॉपर्टी है तो हम यूज करेंगे, लेकिन आप दूसरे को नहीं देते। उसी तरीके से मैं कहना चाहता हूं कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी भी आपकी प्रॉपर्टी है। आप कोई नॉवेल लिखते हैं, कोई बुक लिखते हैं, कोई इन्वेंशन करते हैं, ये सब आपकी प्रॉपर्टी है। तो आप जब तक अपनी प्रॉपर्टी को पहचानेंगे नहीं, उसका प्रोटेक्शन नहीं करेंगे, तब तक कि दूसरा कोई कमर्शलाइज करेगा, यूज करेगा, आप कुछ कह नहीं सकते। इसलिए प्रोटेक्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट माय डियर स्टूडेंट्स, प्रोटेक्शन बहुत जरूरी है। अगर आपके मन में कोई आईपीआर है, उनका प्रोटेक्शन बहुत जरूरी है। मैं अब आपको बताना चाहूंगा कि व्हाट इज द सिग्निफिकेंस, अगर आपने आपके मन में कोई आईपीआर, आपके पास कोई आईपीआर है, आईपी है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, तो उसका प्रोटेक्शन लेने से क्या बेनिफिट है। जैसे मैं आपको बतलाऊं कि जब आप एक मकान खरीदते हैं या मकान आपके पास है तो आप उसमें क्या कर सकते हैं, एक हाउस आपका है तो आप खुद रह सकते हैं, वो आपकी प्रॉपर्टी है, आप उसको खुद यूज कर सकते हैं या उसको रेंट पे लगा सकते हैं या उसको सोल्ड आउट कर सकते हैं, ये एक प्रॉपर्टी का यही सब काम हो सकता है, खुद ही यूज कर सकते हैं, खुद उसको क्या कहते हैं कि सोल्ड आउट कर सकते हैं, उसको रेंट पे लगा सकते हैं, अर्न मनी कर सकते हैं। उसी तरीके से इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी भी एक प्रॉपर्टी है, तो उसको भी आप क्या कर सकते हैं, खुद ही अपनी प्रॉपर्टी को यूज कर सकते हैं, उसको
राइट ट्रांसफर कर सकते हैं, उसको कमर्शियलाइज कर सकते हैं, उससे गेट बेनिफिटेड। एक बात तो ये होगा कमर्शियल एस्पेक्ट। दूसरी बात ये हो गई कि आप उसको, अगर आपकी प्रॉपर्टी है तो दूसरे को वो चीज यूज करने से आप एक्सक्लूड कर सकते हैं कि भैया लुक आई हैव दिस प्रॉपर्टी, यू कांट यूज दिस प्रॉपर्टी विदाउट माई परमिशन। सो दैट्स व्हाई दिस इज द सिग्निफिकेंस। नाउ ये बात मैं ऑलरेडी आपको डिस्कस कर चुका हूं कि क्या क्या यूज कर सकते हैं। इन द नेक्स्ट स्लाइड्स आई वांट टू डिस्कस द कॉमन पर्सन, अगर है एक आम इंसान है तो उसके लिए क्या क्या मैटर करता है आईपीआर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। जैसे आप कह सकते हैं कि आपने एक मूवी देखी, माइट बी पॉसिबल सबने वो मूवी देखी होगी, आमिर खान की मूवी है 3 Idiots। देखते हैं कि जब लास्ट में जो फिल्म खत्म होती है तो उनके तीन फ्रेंड जब पहुंचते हैं तो कहते हैं अरे यही है, इसके नाम से 300 साइंटिस्ट, 300 पेटेंट है, 300 पेटेंट्स। कितने अचंभे से देखते हैं, 300 पेटेंट्स। जिस तरह से एक नॉर्मल इंसान के लिए लैंड, अच्छे बाग, खेत वगैरह है तो कहते हैं कि बहुत पैसा वाला आदमी, अच्छी अच्छी गाड़ी है तो बहुत पैसा वाला आदमी है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, अगर आपके पास, आप इंटेलेक्चुअल्स है, अगर आपके पास इस तरह की कोई प्रॉपर्टी आईपीआर है तो आपका प्राइड है। आपके प्रोफेसर अक्सर देखेंगे आई हैव सो मेनी पब्लिकेशंस, आई हैव 400 पब्लिकेशंस, आई एम द ऑथर्स ऑफ 14 बुक्स। क्यों कहते हैं, आप कोई पोम लिखते हैं बोलते ये मेरी प्रॉपर्टी है, मैंने लिखा है इसको, इट्स अ मैटर ऑफ प्राइड। अगर किसी के पास पेटेंट है फैकल्टी के पास तो उनका प्रमोशन देखो कितना आसानी से होता है, फर्स्ट प्रमोशन से सेकंड प्रमोशन, सेकंड से थर्ड, इट्स अ मैटर ऑफ प्राइड। एकेडमिक में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और ये प्राइड का विषय तो है ही। दूसरी बात, अगर बिजनेसमैन है तो क्या कर सकता है, इस आईपीआर को कमर्शियलाइज कर सकता है, उसकी ब्रांड वैल्यू बना सकता है, सब कुछ ब्रांड्स पे बिकता है तो उसका ब्रांडिंग कर सकता है, ब्रांड वैल्यू से गेन कर सकता है एंड ऑफ कोर्स अर्न द मनी, पैसा कमा सकता है। नाउ आई एम गोइंग टू डिस्कस वन बाई वन व्हाट इज आईपीआर, जो कि मैंने पहली स्लाइड्स के अंदर में आपको बताया था कि आईपीआर क्या है। उनमें से पहली आईपीआर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट पेटेंट है। पेटेंट मैं आसान भाषा में आपको बताऊं व्हाट इज पेटेंट। पेटेंट जो मिलता है वो इन्वेंशन के लिए मिलता है। जब कोई आपके माइंड में कोई आइडिया आए और वह इन्वेंशन की शक्ल ले ले तो वह उसके लिए पेटेंट मिलता है। पेटेंट इन्वेंशन के लिए दी जाती है। कौन देता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देता है। किसको देता है, जिसका इन्वेंशन होता है उसको देता है। कितने सालों के लिए देता है, 20 इयर्स के लिए देता है। ये एक मोनोपोली राइट है। तो आप क्या करते हैं कि आप अपनी टेक्नोलॉजी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बताते हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कुछ कैरेक्टरिस्टिक पॉइंट्स है उसके ऊपर उसको देखती है। अगर उसका वो आपका इन्वेंशन वो टेस्ट पास कर जाता है तो उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको मोनोपोली राइट देती है और उसको हम बोलते हैं पेटेंट्स। तो पेटेंट आपको यह पता चला कि इन्वेंशन के लिए दी जाती है। अगर आपके पास कोई इन्वेंशन है, यू प्लीज कम फॉर द पेटेंट्स। इस पॉइंट्स, इस राइट्स के अंदर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो टू बी रिमेंबर, ये एक्सक्लूसिव राइट होता है। अगर ये आपको दिया गया तो आपकी राइट है, ये आप ही इसको यूज कर सकते हैं, आप ही इसको कमर्शियलाइज कर सकते हैं, आप ही इसको बेच सकते हैं, सारे जो कुछ करना चाहे ये आप कर सकते हैं, ये आपका एक्सक्लूसिव राइट है। कौन ग्रांट करता है, जैसे मैंने बताया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देता है। जिस आदमी को पेटेंट मिलता है उसको पेटेंटी कहते हैं। 20 ईयर्स के लिए दिया जाता है और आप उसको कमर्शियलाइज कर सकते हैं। और किसके लिए कि आपको पेटेंट मिलता है, इन लिव ऑफ डिस्क्लोजर ऑफ योर इन्वेंशंस। समटाइम्स इट इज सेड टू बी इट इज गिव एंड टेक टेक्नोलॉजी। आप क्या करते हैं, गिव एंड टेक। आप गवर्नमेंट को अपनी इन्वेंशन देते हैं और बदले में गवर्नमेंट आपको 20 ईयर्स का एक्सक्लूसिव राइट देती है। उससे आपको क्या फायदा है, चूंकि आपको यह फायदा है कि अगर आपका कोई इन्वेंशन है और आपने उसको प्रोटेक्शन नहीं कराया तो कोई दूसरा कमर्शियलाइज करेगा, कोई दूसरा यूज करेगा, आप उसको स्टॉप नहीं कर सकते। बिकॉज यू कांट शो आई हैव दिस राइट। आपके पास राइट कहाँ है, आप अपने मकान में किसी को नहीं आने देते क्योंकि आपकी मकान रजिस्ट्री होती है और आप कहते हैं कि ये मेरा मकान है, आप यू शो द डॉक्यूमेंट्स, आई हैव दिस ओनरशिप ऑफ दिस पेपर। आप शो कर सकते हैं कि आप मेरे पास ये ओनरशिप है और इसके ये पेपर है, सबूत है। तो उसी तरीके से अगर आपके पास पेटेंट है तो आप कह सकते हैं कि ये मेरी संपत्ति और मेरा सबूत है। सो इसीलिए आपको ये जरूरी है, प्रोटेक्ट करना जरूरी है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को क्या बेनिफिट है कि आफ्टर 20 इयर्स ये जो टेक्नोलॉजी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की हो सकती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है इसको, गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है तो सबकी प्रॉपर्टी है, सब लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई कमर्शियलाइज कर सकता है, बेच सकता है। तो इसीलिए दोनों को फायदा है। अगर आप टेक्नोलॉजी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को नहीं बताएंगे तो क्या होगा, अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास टेक्नोलॉजी नहीं होगी तो आपके जाने के बाद कोई इन्वेंशन आपके पास था और आपके चले जाने के बाद वो इन्वेंशन आपके साथ चला जाएगा। इसीलिए ये जरूरी है कि इसका प्रोटेक्शन कराया जाए, इससे दोनों को बेनिफिट है। आप थोड़ी देर के लिए सोच सकते हैं कि अरे ये मोनोपोली राइट क्यों दे रहा है किसी को, इट इज इम्पोर्टेंट, देना ही होगा।
जैसे मैं आपको बात बताऊं, एक छोटी सी मिसाल है, मान लिया जाए कि आपके क्लास के सारे बच्चों को टॉप कर दिया जाए, और जो रियल टॉपर उसको कैसा फील होगा? सारे खिलाड़ी जो ओलंपिक में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उन सबको गोल्ड मेडल दे दिया जाए तो क्या होगा? इससे जो है अगले ईयर्स के लिए खिलाड़ी तैयार नहीं होंगे, अगले सेशन के लिए बच्चे में पोइंथू नहीं रह जाएगा तैयारी करने के लिए। सो जो अच्छा कर रहे हैं, अच्छी चीज को प्रमोट करने के लिए किसी न किसी को एक तो रिवॉर्ड और अवार्ड देना पड़ेगा। सो देयरफॉर अगर कोई इन्वेंशन है, इन्वेंशन को फ्लरिश करने के लिए, इंक्रीज करने के लिए, इन्वेंटर का मनोबल बढ़ाने के लिए आपको एक मोनोपोली राइट देनी पड़ेगी, इसलिए दिया जाता है। द नेक्स्ट पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, इट इज अ टेरिटोरियल राइट। कहने का मतलब यह हुआ कि अगर आप पेटेंट इंडिया में लेंगे तो दैट पेटेंट इज ओनली एप्लीकेबल इन द ज्यूरिडिक्शन ऑफ इंडिया, इट इज नॉट एप्लीकेबल आउटसाइड द इंडिया। जैसे आप कहें कि मेरा पेटेंट इंडिया में है तो मुझे यूएस में भी राइट मिलना चाहिए, इट इज नॉट लाइक दैट। अगर इंडिया का पेटेंट है तो इंडिया में वैलिड है, यूएस में वैलिड नहीं है। अगर आपको लगता है कि मुझे मेरी टेक्नोलॉजी यूएस में भी काम करेगी तो आपको जाकर के वहां पे आपको फिर से प्रोटेक्शन कराना पड़ेगा। थोड़ी सी मैं आपको बात बता दूं कि इन्वेंशंस, जैसे मैंने कहा कि पेटेंट इन्वेंशन के लिए मिलता है, तो इन्वेंशन में क्या कैरेक्टरिस्टिक है? इन्वेंशंस मींस दैट शुड बी नॉवेल, न्यू होना चाहिए एज पर द डिफिनेशन ऑफ इन्वेंशन ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ द पेटेंट एक्ट 1970 जो पेटेंट एक्ट है उसमें इन्वेंशन का डिफिनेशन है दैट प्रोडक्ट शुड बी नॉवेल। आप कोई मशीन बनाते हैं, कोई अपरेटस बनाते हैं, कुछ भी बनाते हैं, तो कोई आपने कंपाउंड बनाया, कोई ड्रग बनाया, कोई मॉलिक्यूल बनाया, तो वो नॉवेल होना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं है कि उससे पहले, इसका मतलब ये है कि उसके पहले वो कहीं डिस्क्लोज नहीं होना चाहिए। आपका पहली बार वो इन्वेंशन होना चाहिए, नॉवेल होना चाहिए। कभी कभी ऐसा लोग सोचते हैं कि पूरी हम मशीन बनाएंगे तभी वो इन्वेंशन होगा, नहीं, थोड़ी सी भी अगर मॉडिफिकेशन करते हैं जो उसकी इंप्रूवमेंट में काम करता है, अगर वो इन्वेंशन की डिफिनेशन को क्वालिफाई करता है तो वो इन्वेंशन माना जाएगा। दूसरी है कि इन्वेंटिव स्टेप उसके अंदर होना चाहिए। इन्वेंटिव स्टेप कहने का मतलब ये हुआ कि जो टेक्नोलॉजी पहले थी उस टेक्नोलॉजी में आपने क्या सिग्निफिकेंट चेंजेस लाए, क्या इकोनॉमिक सिग्निफिकेंस उसमें बढ़ गई पहले की प्रायर एक्ट के कंपैरिजन में। जो पहले टेक्नोलॉजी थी उसमें आपने क्या एड ऑन किया, क्या आपका नया है, उसको साबित करना पड़ेगा। और थर्ड बात यह है कि ये इन्वेंशंस इंडस्ट्रियल एप्लीकेबल होना चाहिए। अगर तीन कैरेक्टरिस्टिक आपके इन्वेंशन में है तो प्लीज कम फॉर पेटेंट, पेटेंट के लिए आप आ सकते हैं। इस पॉइंट, इस राइट में मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि व्हाट पॉइंट यू शुड बी रिमेंबर्स, डू नॉट पब्लिश। अक्सर ये बात मैं आप प्रोफेसर से कहना चाहूंगा कि हमारे यहाँ क्या होता है कि सारा का सारा हमारा ध्यान होता है कि हमें पेपर पब्लिश करनी है, और ये गलत नहीं है, पब्लिश करनी चाहिए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कांट डिनाई टू कि आप पब्लिश ना करें, पेपर पब्लिश करें, लेकिन सिर्फ इतनी थोड़ी सी बात है कि पब्लिश करने से पहले आप पेटेंट फाइल कर दीजिए। अगर आपका इन्वेंशन है, अगर आपको लगता है कि हमारा ये इन्वेंशन है, ये नोवेल वर्क मैंने किया है, तो पहले आप पेटेंट फाइल कर दीजिए। आज फाइल कर दीजिए, एक घंटे के बाद आप पेपर जर्नल्स के अंदर भेज दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। फर्स्ट डिस्क्लोजर शुड बी इन द पेटेंट ऑफिस अगर आपका इन्वेंशन है तो, नहीं अगर आपने पहले पेपर पब्लिश कर दिया तो ये पूरी प्रॉपर्टी जो है पब्लिक डोमेन में आ गई, और पब्लिक डोमेन में आने के बाद कोई मोनोपोली राइट नहीं मिल सकती। इसीलिए पहले आप पब्लिश मत करें, पहले आप इन्वेंशन को फाइल करें। दूसरी बात है, do not wait until the invention is fully disclosed. इस बात को मैं ऐसे समझाऊंगा कि सपोज कीजिए आप कोई रिएक्शन कर रहे हैं, चार स्टेप का रिएक्शन है, थ्री स्टेप आपने कंप्लीट कर लिया है, या आपको लगता है कि 90% आपने कंप्लीट कर लिया आपने अपने प्रोजेक्ट को, तो डोंट वेट फॉर द कंप्लीशन ऑफ 100%, प्लीज कम एंड फाइल द पेटेंट एप्लीकेशन, राइट। या आप कोई मशीन बना रहे हैं, किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, 95% आपको लगता है या 90% लगता है कि हमारा प्रोजेक्ट ओवर हो चुका है, 10% बचा है, और आपको फील, डू यू फील लाइक दैट कि ये जो बचे हुए 10% वर्क है विद इन 1 ईयर या 6 मंथ अप टू विद इन 18 मंथ तक, अगर आपको लगता है कि हम इसको क्वालिफाई कर सकते हैं, बना सकते हैं, तो डोंट वेट अंटिल द कंप्लीशन ऑफ द योर प्रोजेक्ट, प्लीज कम एंड फाइल द पेटेंट बिफोर द कंप्लीशन ऑल्सो, बिकॉज इट इज फर्स्ट कम फर्स्ट सर्विस। जो पहले आके डिस्क्लोज करेगा उसी को उसी का माना जाएगा, क्योंकि मोनोपोली राइट है। दो आदमी सेम लैब में काम कर रहे हैं, सेम वर्क पे कर रहे हैं, लेकिन जो पहले आकर के, हो सकता है कि दोनों का इन्वेंशन है लेकिन दोनों लैब सेम में काम कर रहे हैं, जो पहले आ गया उसका पहले माना जाएगा, और उसको जो पहले पेटेंट एप्लीकेशन फाइल किया जाए या उसकी पहले मानी जाएगी। सो डोंट शेयर, नेक्स्ट पॉइंट इज दैट डोंट शेयर योर इन्वेंशन विद अदर्स। चाहे आपका कितना भी कोई खास क्यों ना हो, अपनी इन्वेंशन जो भी हो, जो भी आपके माइंड में जो क्रिएशन है, आप एक्सेप्ट अपने टीचर से शेयर कर सकते हैं कि टीचर गाइड कर सकता है, लेकिन जब भी आप शेयर कर रहे हैं तो बी कॉशियस कि आप उनसे शेयर करें। मैं तो एडवाइस करूंगा शेयर ना करें, क्योंकि अगर कोई इस तरह का नोवेल आइडिया आपके पास है तो पहले आप जो प्रोटेक्शन लें फिर शेयर करें, अदरवाइज हो सकता है कि कोई आपके आइडिया को कॉपी कर लेगा। नाउ इस स्लाइड में मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि अगर
आपके पास छोटा सा भी इन्वेंशन है और उसको आप पूरी मानव जाति पूरी ह्यूमन काइंड के लिए पूरी कंट्री के लिए पूरी वर्ल्ड के लिए आप मिसाल बन सकते हैं। थॉमस अल्वा एडिसन को कौन नहीं जानता, ये इलेक्ट्रिक बल्ब के लिए इन्होंने इन्वेंशन किया था और इनका इन्वेंशन पेटेंटेड है यूएस के अंदर। सो देयरफॉर अगर ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ इन्वेंशन नहीं है, हमारे कंट्री में भी बहुत सारे इन्वेंशन हुए हैं और उससे मिलियन मिलियंस लोग अर्न किए हैं। छोटा सा भी इन्वेंशन करने के लिए बहुत बड़े कॉलेज बहुत बड़े यूनिवर्सिटी की जरूरत नहीं है, आप कहीं भी इन्वेंशन कर सकते हैं। इन्वेंशन घर के किचन में हो सकता है, बस जरूरत इस बात को कि पहचाने कि ये इन्वेंशन है और आपको हेजिटेट नहीं होना चाहिए। अगर आपको लगता है कि ये कुछ आइडिया जो हमारा है जो हमने वर्क किया, सिर्फ आइडिया नहीं एक्सप्रेशन होना चाहिए उसके साथ। किसी को रात में सपने आए कि मैंने कार बना दी और कल को आगे पेटेंट ऑफिस में कि मेरा इन्वेंशन है आप मुझे पेटेंट दीजिए, सॉरी उसके लिए पेटेंट नहीं मिलता, एक्सप्रेशन होना चाहिए, वो दिखनी चाहिए कहाँ पे है कैसे वर्क कर रहा है। सो अगर देखिए नैनो कार की मैं एग्जांपल लेता हूँ तो इस स्लाइड के ऊपर आप देख सकते हैं कि ये सभी इन्वेंशन इंडिया में हुए हैं और हम लोग इससे जो इन्वेंटर्स है मिलियंस मिलियंस अर्न कर रहे हैं। तो मैं ये आपसे सबसे कहूंगा कि आप वेट न करें कि ये इन्वेंशन है कि नहीं है, आपके मन में कुछ भी है उसको करिए, कुछ सोचिए और इन्वेंशन है तो पेटेंट फाइल कीजिए। छोटी छोटी बातें आप देखिए इस स्लाइड के अंदर में, ये हर घर के अंदर होता है। बेबी को जब सोप वाटर लगता है चिल्लाता है रोता है, लेकिन आप देखिए इन्वेंटर में छोटी सी प्रॉब्लम है। आइडिया कहाँ से आएंगे, आइडिया समाज से ही होगा। आप जहाँ रह रहे हैं वहां पे प्रॉब्लम को देखिए, क्या प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, क्या टेक्नोलॉजी ला सकते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि इन्होंने एक इस तरह का कैप बना दिया कि बेबी नहा भी लेगा और उसके आंख में आपको कोई भी उस तरह का कोई सोप वाटर नहीं जाएगा और बेबी हैप्पी वी हैप्पी। सो नाउ व्हाट विल हैपन, अगर आपके पास इन्वेंशन है तो आप क्या करेंगे। अगर आपके पास इन्वेंशन है तो पैटेंट ऑफिस आइए और यहाँ पे आप पैटेंट एप्लीकेशन फाइल कीजिए। जैसे आप दिल्ली में हैं तो दिल्ली का ज्यूरिडिक्शन हर स्टेट का ज्यूरिडिक्शन डिवाइड है, दिल्ली का ज्यूरिडिक्शन दिल्ली पैटेंट ऑफिस है, आप यहाँ पे आकर के एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं। नाउ नेक्स्ट इज द ट्रेडमार्क। ट्रेडमार्क जो होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। ये क्या होता है, जैसे मैं आपको सिंपल से एग्जाम्पल बताऊं, एक शूज है एडिडास का होता है, उस पर लोगो लगा होता है एडिडास का और उसको हम लोगों को मिचा दें और एक जो फुटपाथ पे शू मिलती है आप दोनों को मिक्सअप कर दे और उसी एडिडास को शू को ला करके हम फुटपाथ पे लोगों को मिटा के रख दे, बोलो कि भैया ये आप कुछ क्या प्राइस है, बोलो कि 3000 प्राइस है, बोलो कि पागल हो गए 3000 में ये मिलेगा क्या रोड पर के सामान, सिर्फ ब्रांड वैल्यू है। अगर लोगो लगा है तो 3000 दाम है, 4000 दाम है, 7000 दाम है। रेमंड्स के कपड़े रेमंड्स का ऊपर से लोगो मिटा दो और मार्केट में जनरल मार्केट में भेजो और बोलोगे कि रेमंड्स का कपड़ा कोई मानेगा। तो ट्रेडमार्क जो होता है ये साइन हो सकता है जो किसी प्रोडक्ट को किसी चीज को दूसरे से डिस्टिंग्विश करता है। सो ट्रेडमार्क इज आल्सो अ वन ऑफ द आईपी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। सो ट्रेडमार्क एक साइन है। तो साइन क्या क्या हो सकता है, समटाइम्स इन वर्ड्स डिजाइंस लेटर्स न्यूमरल्स शेप स्लोगन कलर्स साउंड स्मेल एंड टेस्ट। कभी कभी ये सब जो स्लाइड के ऊपर जितनी वर्ड्स लिखी है जितनी चीजें लिखी है ये सब ट्रेडमार्क हो सकता है। जैसे आप देख सकते हैं वर्ड एंड डिजाइन, यहाँ पे एप्पल एक डिजाइन एक एप्पल का आप देखिए डिजाइन बना हुआ, ये एक ट्रेडमार्क है। मैकडोनाल्ड में स्लोगन आई एम आई लव इन इट, ये एक स्लोगन है। कभी कभी आप देखते हैं साउंड्स, जैसे मान लीजिए केबीसी बजता है एक स्पेसिफिक धुन है उसका, और जब भी केबीसी बजता है एक ट्रेडमार्क है, कोई भी पहचान रहा है फलाने घर में टीवी चल रहा है और केबीसी देख रहा है। सो कहने का मतलब ये हुआ कि इस तरह का कुछ आइडिया आपके पास है, इनमें कुछ स्लोगन है या कुछ आप कोई बिजनेस एस्टेब्लिश करना चाहते हैं तो यू मस्ट गो फॉर द ट्रेडमार्क। अगर कोई आपके पास लोगो है नेम है कुछ इस तरह का कोई चीज है तो आप ट्रेडमार्क आईपी के अंदर उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ये सब चीज जो इस स्लाइड के ऊपर देखी गई सारे के सारे ट्रेडमार्क है। मैकडोनाल्ड का ट्रेडमार्क आप देखिए, गूगल इटसेल्फ अवर्ड इज ट्रेडमार्क, Nokia.com ये जो लिखा हुआ है एक ट्रेडमार्क है। सो इस तरह का कभी भी आप कोई कंपनी एस्टेब्लिश करना चाहते हैं आफ्टर पासिंग योर कॉलेज कुछ बनाना चाहते हैं तो इस तरह का कोई लोगो अगर आपके मन में है तो आप उसको ट्रेडमार्क आईपी के अंदर प्रोटेक्ट कर सकते हैं। नाउ सभी आईपी में एक बात है, सभी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में एक बात है कि अगर आपके पास इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है या इस तरह का इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है तो क्या कर सकते हैं। जाहिर सी बात है उसको ये मोनोपोली राइट होती है, उसको कमर्शलाइज कर सकते हैं। अगर आपके पास इस तरह का आईपी है तो उसको ब्रांडिंग कर सकते हैं, ब्रांड वैल्यू होगी तो उसका कीमत मिलेगा, अच्छा पैसा मिलेगा, उससे मनी अर्न कर सकते हैं। नाउ एक बात यहाँ पे मैं आपको बता दूं जो सब लोग देखते हैं, कभी कभी किसी प्रोडक्ट के ऊपर टीएम लिखा होता है। टीएम का मतलब ये होता है कि या तो ये रजिस्टर्ड है या अनरजिस्टर्ड है, एप्लीकेशन इज पेंडिंग। इसका मतलब ये कंप्लीटली डिस्क्लोज नहीं है कि वेदर ये ट्रेडमार्क इज गिवन दैट पर्सन आर नॉट, दिया हुआ है कि नहीं दिया हुआ है। लेकिन राइट साइड में आप देख सकते हैं वहां पे आर लिखा हुआ है, आर का मतलब लिख करके सर्किल, इसका मतलब है कि किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर में अगर आर लिख के सर्किल है इसका मतलब ये प्रोडक्ट फला आदमी का या फला कंपनी का रजिस्टर्ड है।
और अगर किसी का आईपी रजिस्टर्स है और उसकी प्रॉपर्टी है तो प्लीज डोंट यूज और कॉपी विदाउट द परमिशन ऑफ दैट पीपल। उसके बिना परमिशन के, बिना इस्तेमाल, बिना परमिशन के आप कोई भी चीज उनका प्रोडक्ट इस्तेमाल ना करें, इस तरह से कॉपी ना करें अपने लिए। जैसे सपोज किसी का ट्रेडमार्क है और वही ट्रेडमार्क चुरा करके अपने प्रोडक्ट में भी आप ला के बेच रहे हैं, ये गलत है, ये इल्लीगल है, इथिकली सही नहीं है और हैवी पेनल्टी भी इसके लिए। सो देयरफॉर डोंट डू सच टाइप्स ऑफ क्राइम। अगर किसी का आईपी प्रोटेक्टेड है तो आप उसका, उसके बिना परमिशन के इस्तेमाल ना करें प्लीज। नाउ अगर आपके पास ट्रेडमार्क इस तरह का आईपी है तो आप क्या करें, अगेन वी कम टू द ट्रेडमार्क ऑफिस और आप अपने एप्लीकेशन को फाइल कर सकते हैं। ट्रेडमार्क का जो लाइफ टाइम है 10 इयर्स तक मिलता है, 10 इयर्स तक मोनोपोली राइट मिलती है और आप चाहें तो उसको एक्सटेंड भी करा सकते हैं। और कोई भी ज्यादा इन्फॉर्मेशन और ट्रेडमार्क में चाहिए तो ये हमारा ऑफिशियल वेबसाइट आप नीचे स्लाइड के ऊपर लिखी हुई है, आप यहाँ विजिट कर सकते हैं और ट्रेडमार्क के बारे में इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। नाउ दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट स्लाइड फॉर यू गाइज, दैट इज कॉल्ड कॉपीराइट। कॉपीराइट किसके लिए मिलता है? एक्सक्लूसिव राइट है ये भी, जितने भी आईपीआर है ये एक्सक्लूसिव राइट है, ये एक्सक्लूसिव राइट है गिवन टू द क्रिएटर्स ऑफ ओरिजिनल वर्क ऑफ ऑथर्स। कोई चीज अगर आप करते हैं, किन किन चीजों के लिए आपको मिलता है, जहां पे देख सकते हैं, कोई आपने बुक लिखी, लिटरेरी वर्क है, आर्टिस्टिक वर्क है, ड्रामेटिक वर्क है, म्यूजिकल वर्क है, साउंड रिकॉर्डिंग है, सिनेमेटोग्राफी है, इस तरह की कोई चीज है तो आप उसको कॉपीराइट के लिए, आप कोई पोम लिखते हैं, कोई नॉवेल लिखते हैं, कोई बुक लिखते हैं, तो यू गो फॉर द कॉपीराइट। कॉपीराइट बहुत जरूरी है आज के जमाने में। आप जानते हैं कि आज, पहले क्या होता था, पहले ये होता था कि कोई चीज आपको देख करके कॉपी करनी पड़ती, लिखनी पड़ती थी, लेकिन आज क्या करते हैं कि ऐसा सॉफ्टवेयर आ गया कि पूरी की पूरी चीज कॉपी करके आप जो है ना अपनी नोट्स में ले लेते हैं, या आप अपनी थीसिस के अंदर लगा करके पेपर पब्लिश कर लेते हैं। दैट इज नॉट ट्रू, ये सही नहीं है, गलत है। अगर मान लीजिए, अगर आपको कभी कभी जो मिस्टेक्स है अनोइंगली भी हो जाता है, तो प्लीज डोंट यूज, अगर किसी का कॉपी राइट है तो उसका कंटेंट आप इस्तेमाल ना करें बिना उसके परमिशन के। इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन उनका परमिशन लेना जरूरी है, उनसे लाइसेंस लेना जरूरी है। सो देयरफॉर अगर आपके पास इस तरह का कोई आर्टिस्टिक वर्क है तो आप कॉपीराइट करा सकते हैं। एक बात मैं आपको यहाँ बताऊंगा, जो प्रोफेसर होते हैं, जो टीचर्स होते हैं, वो डिफरेंट डिफरेंट किताब पढ़ते हैं, डिफरेंट डिफरेंट बुक पढ़ते हैं, और जाहिर सी बात है कोई रिएक्शन लिखनी है या कुछ समझाना है तो कि बुक से ही लिखेंगे, कहीं से समझाएंगे तो किताब से समझाएंगे, उनके लिए अलाउड है। प्रोफेसर जो है, जब बशर्ते कि वह अपना वो जो नोट्स बनाए हैं उनको कमर्शियलाइज ना कर रहे हो, उनको बेच ना रहे हो, अगर बेच नहीं रहे हो, क्लास में स्टूडेंट्स को पढ़ा रहे हैं, तो वो कॉपीराइट के बाहर है। क्योंकि एक टीचर्स के लिए ये अलाउड है, आप ये काम कर सकते हैं, लेकिन उनको कमर्शियलाइज नहीं कर सकते, आप उस किताब से अपनी किताब बना करके उसको बेच नहीं सकते। देखिए आइडियाज, किताब लिखने वाले को तो आप 10 किताब पढ़ते हैं, वहां से आइडिया आपको आता है, वो आप वहां ले सकते हैं, लेकिन उन आइडिया का एक्सप्रेशन आपका डिफरेंट होना चाहिए, आपकी थॉट डिफरेंट होनी चाहिए, आपके लिखने का मेथड अलग होना चाहिए, आप जो उसमें वर्ड डाल रहे हैं, जिस तरीके से समझा रहे हैं, ये सब कंप्लीट डिफरेंट होना चाहिए। अगर एज सच आपने कॉपी किया तो यू आर वायलेटिंग द कॉपीराइट एंड यू विल फेस द सीवियर कॉन्सिक्वेंस इन फ्यूचर्स। सो देयरफॉर प्लीज बी अवेयर अबाउट द कॉपीराइट्स। कॉपीराइट के बारे में बहुत स्ट्रिक्ट लॉ है और आप आज की टेक्नोलॉजी में, बदलते सिचुएशन में आपको इसका ध्यान रखना चाहिए। नाउ जैसा मैंने आपको कहा कि क्या होना चाहिए, आपके वर्क के अंदर, जो वर्क हमने पिछले स्लाइड पर बताया, उनके अंदर आपकी क्रिएटिविटी होनी चाहिए, अपना कुछ ह्यूमन इंटरवेंशन, अपने कुछ माइंड लगी होनी चाहिए, ओरिजिनलिटी होनी चाहिए, और तब जाकर के आपका काम कॉपीराइट के लायक है और कॉपीराइट करा सकते हैं। जिस तरह से अदर राइट है, अदर आईपीआर है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है, उस तरह से कॉपीराइट के अंदर भी होता है। इस स्लाइड के ऊपर क्या क्या, प्रिवेंट्स अदर फ्रॉम मेकिंग द कॉपी ऑफ द वर्क। अगर आपके पास कॉपीराइट आपके वर्क का है तो दूसरे को कॉपी करने से आप रोक सकते हैं, आप उससे अर्न कर सकते हैं, मनी कमा सकते हैं, उसका आपको चाहे तो आप सो मेनी कॉपी बना के डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। सभी चीज आपके पास अगर राइट है, कॉपीराइट है, तो ये सारी चीजें आप इस साइट पर जो लिखी हुई वो कर सकते हैं। दूसरी बात, कॉपीराइट दो तरह से आती है, एक इकोनॉमिक राइट्स होती है, एक मोरल राइट होती है। इकोनॉमिक राइट्स में क्या होता है, जैसा कि अदर राइट्स में होता है, आप उससे अर्न मनी कर सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं। राइट दैट कैन बी ट्रांसफर टू द अदर्स बाय लाइसेंसिंग और असाइनमेंट और फाइनेंशियल गेन आर नोन एज इकोनॉमिक राइट्स। मतलब अगर आपके पास कॉपीराइट है तो किसी को लाइसेंस कर सकते हैं, किसी को बेच सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। अगर कोई किसी का लैंग्वेज चेंज करना, ट्रांसलेशन कराना है, वो भी आप करा सकते हैं, अगर आपके पास राइट है तो। ये इकोनॉमिक्स राइट के अंदर आता है, बेसिकली इकोनॉमिक्स राइट के अंदर ये आता है कि आप उससे पैसा अर्न कर सकते हैं। मोरल राइट में क्या होता है, इस राइट के अंदर ये होता है, सपोज किसी, आपने कोई किताब लिखी और आपको उस पर कॉपीराइट है, कल को आप देख रहे हैं कि उस किताब में किसी ने छेड़छाड़ कर दिया, कुछ मिलकर के कुछ ऐसी बातें डाल दी जो आपको बिना परमिशन से उसने किया है,
और उससे आपका जो इंप्रेशन है वो डैमेज हो रहा है मार्केट में, समाज में रिप्यूटेशन खराब हो रहा है, तो आपको मोरल राइट है कि उसके अगेंस्ट जो है ना आप कंप्लेन करें और आप जो है ना उससे बेनिफिट उठाएं। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इस तरह का कोई भी आर्टिस्टिक वर्क है, चाहे आप प्रोफेसर और स्टूडेंट्स के लिए खास करके राइटिंग ऑफ द बुक, और कोई भी आप रिसर्च वर्क करते हैं, या आप कोई पोम लिखते हैं या नॉवेल लिखते हैं, या कोई ड्रामा ड्रामेटिक वर्क करते हैं, या कोई सॉन्ग या म्यूजिक डिजाइन करते हैं, ये सब कॉपीराइट के अंदर आता है। और उसमें अगर आपका ह्यूमन ब्रेन लगा है और ओरिजिनलिटी है, यू प्लीज कम फॉर द कॉपीराइट। जैसा कि अदर राइट्स का भी लाइफ टाइम है, इसका भी लाइफ टाइम है। अगर आपने किताब लिखी है, कोई ऑथर्स है अगर मेरी बात सुन रहा है, तो आपका जो कॉपीराइट अगर है आपके ऊपर, तो वह जब तक आप जिंदा रहेंगे टिल योर लाइफ टाइम, और मरने के 60 साल तक की उसकी राइट आपको है उस ऑब्जेक्ट के ऊपर या उस वर्क के ऊपर। तो कॉपीराइट 60 साल तक, मरने के बाद भी मिलता है, होल लाइफ तो रहेगा, और मरने के 60 साल तक आपको उसकी राइट है कॉपीराइट का। अदर तरह के राइट है उनका अलग अलग टाइम लाइफ टाइम आप देख सकते हैं। नाउ अगर इस तरह का कॉपीराइट आपके पास है, तो अगर आपके पास कोई भी आर्टिस्टिक वर्क है, तो आप क्या करें, अदर राइट की तरह आप कॉपीराइट ऑफिस आए और वहां पे अपना कॉपीराइट कराएं। और ये कॉपीराइट पूरे ऑल ओवर इंडिया में कॉपीराइट ऑफिस एक ही जगह है, और वो दिल्ली पेटेंट ऑफिस द्वारका सेक्टर 14 के अंदर में ऑफिस है। पूरे ऑल ओवर इंडिया में एक ही ऑफिस है और वो दिल्ली के अंदर है। सो ये सम नॉमिनल फीस है। अगर आप कॉपीराइट कराना चाहते हैं लिटरेरी ड्रामेटिक आर्टिस्टिक म्यूजिशियंस में, मात्र 500 रुपीज है उसका कॉपीराइट कराने का। आप कॉपीराइट कराएं, बहुत बेनिफिट होगा। दैट इज द थर्ड आईपी आई वांट टू डिस्कस, ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस। ये ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस क्या होता है? ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस किसी आदमी का नहीं, किसी खास पर्सन का नहीं होता। जैसे इन्वेंशन हमने किया है, कॉपी बुक आपने लिखी है, तो ये खास पर्सन का है। लेकिन ज्योग्राफिकल इंडिकेशन क्या होता है? किसी एरिया विशेष पे, किसी एरिया विशेष, जैसे मान लीजिए आप कभी कभी कुछ बातें सुनते हैं, जैसे आपको मैं बताऊं कि आप हरियाणा की बात करते हैं, वहां पे बासमती राइस बहुत फेमस है हरियाणा की, या पंजाब की बात कर लीजिए, वहां का बासमती राइस फेमस है। तो ये कोई खास प्रोडक्ट होता है जो किसी एरिया के ऊपर में बहुत फेमस होता है। तो हरियाणा में फुलकारी और बासमती राइस है। जैसे और भी मैं कुछ बातें आपको बताना चाहूंगा, जैसे अगर आप में से कुछ लोग बिहार के रहने वाले हैं, बिहार में एक जगह है मुजफ्फरपुर, वहां की शाही लीची बहुत फेमस है। उड़ीसा का रसगुल्ला, एक यहाँ पे मैं बात बताना चाहूंगा कि जही लोग सोचते हैं कि बंगाल का रसगुल्ला बहुत फेमस है, लेकिन अभी कुछ लिटिगेशन के बाद ये उड़ीसा ने ये साबित कर दिया कि रसगुल्ला जो है हमारे यहाँ पहले से मिलता है, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रसगुल्ला को GI टैग जो है ना उड़ीसा को दिया। और कोल्हापुर का चप्पल, नागपुर का ऑरेंज कौन नहीं जानता, कांचीपुरम की साड़ी, सिल्क की साड़ी कौन नहीं जानता, दार्जिलिंग का टी, आई थिंक दिस इज द फर्स्ट GI लेने से क्या फायदा है? अगर आपको GI अगर है, ये GI का सर्टिफिकेट है, तो अगर किसी आप जहां पे रह रहे हैं, आप मेरी आवाज सुन रहे हैं, लेक्चर सुन रहे हैं, तो अगर आप जिस एरिया से बिलोंग करते हैं, उस एरिया में भी कोई भी चीज होती है, कुछ स्पेशलिटी होती है जो लगता है कि ये हमारे एरिया में मिलता है, ऐसा गोलगप्पा कहीं नहीं मिलता, ऐसी मिठाई कहीं नहीं मिलती जैसा हमारे एरिया मिलता है, तो अगर आपके इस एरिया में अगर इस तरह की कोई बातें हैं, तो गो फॉर द GI टैग। GI टैग लेने से क्या बेनिफिट है आपको बताने की जरूरत नहीं है। GI टैग लेने से ये बेनिफिट है कि आपके उस एरिया की ब्रांडिंग होगी, और जब कभी कोई ब्रांडिंग होगी तो आप उसका ऑटोमेटिकली प्राइस इंक्रीज करेगा, और जब प्राइस इंक्रीज करेगा आपका एरिया भी खुशहाल होगा, हमारी कंट्री की GDP इंक्रीज करेगी। सो जो भी IPR आपके पास है इस तरह का, आप उसको प्रोटेक्शन के लिए जा सकते हैं। इस स्लाइड के अंदर कुछ डिफरेंट इमेजेस हैं जो आप देख सकते हैं, दार्जिलिंग का टी आप देख सकते हैं, ये मुजफ्फरपुर की शाही लीची है, नागपुर का ऑरेंज है, और कोल्हापुर का चप्पल है, ये सब GI टैग के अंदर आता है। और GI टैग लेने से क्या बेनिफिट है, आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन यू कि अगर इससे सोर्स का पता चलता है, जैसे नागपुर का ऑरेंज है, कहीं भी आप जाते हैं, अरे नागपुर जा रहे हो ऑरेंज लेके आना, कोल्हापुर से चप्पल लेके आना, कांचीपुरम की साड़ी लेके आना, व्हाट दिस इज, अगर ये क्या बताता है, ब्रांडिंग बताता है, आप उसके लिए कितना पैसा देने को तैयार हो जाते हैं। एक प्रोडक्ट अगर आप दिखाते हैं कहें कि ये GI है, और एक प्रोडक्ट विदाउट GI है, दोनों के प्राइस में आसमान जमीन का फर्क होगा। इससे ब्रांडिंग होगी और आप उससे इनकम कर सकते हैं। The most important IPR again is the all IPR is important. The most important among all the designs. ये design एक ऐसी चीज है जो आपको समझाने की जरूरत नहीं है, सबको समझ में आता है ये बात। आप किसी मार्केट में जाते हैं, वाइफ के साथ जाते हैं, ब्रदर के साथ जाते हैं, और उनको कुछ पसंद आ गया, तो अगर मान लो खुदा ने खासा उस दिन वो चीज नहीं मिली, आप छोड़ के चले आएंगे। अगर आपको आज समझ में नहीं आया, मैं आज ले कि ना ले, फिर घर पे आया, डिस्कस किया कि ये डिजाइन मुझे पसंद है, हम मुझे यही लेना है, और दुकानदार कहते तो बिक गया, तो आप क्या कहते हैं, कब आएगा, एक हफ्ते के बाद आएगा, फिर ठीक है हम एक हफ्ते के बाद आके ले जाएंगे। सो डिजाइन क्या है, डिजाइन अगर अट्रैक्टिव है,
तो सबको भाता है और उसकी ब्रांडिंग होती है। तो इस तरह का कोई चीज अगर आपने बनाया है, डिजाइन कुछ इस तरह का क्रिएट किया है, वो भी एक आईपी है, वो भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है और उसको भी आप जो है रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो डिजाइन अच्छा होगा तो बताने की जरूरत नहीं, क्या होगा उसकी ब्रांडिंग होगी, वो अच्छा बिकेगा, उससे पैसा अर्न कर सकते हैं। अल्टीमेटली हमारा इकोनॉमिक्स पे ध्यान है कि हम उससे पैसा अर्न कर सकते हैं। अगर आपका राइट है तो उसको अवेल करना चाहिए। तो व्हाट आई वांट टू टेल यू, इस राइट के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट लिखे हुए दिख रहे होंगे आपको, ये सब बेहतरीन डिजाइन में है तो इनकी ब्रांडिंग इनकी ज्यादा होगी। ये सब डिजाइन है, किसी शेप में, किसी वर्ड में, किसी टेक्सचर्स में, इन सब में डिजाइन हो सकता है, आप इसको देख सकते हैं। ये सब डिजाइन आर्टिकल्स हैं, इन सब के लिए अगर आपके माइंड में भी कुछ इस तरह का डिजाइन आ रहा है किसी भी चीज का, तो यू कैन गो फॉर द रजिस्ट्रेशन ऑफ द डिजाइन्स। नाउ ये सब डिजाइन है, डिजाइन डिफरेंट डिफरेंट डिजाइन है, अच्छा डिजाइन होगा, ब्रांडिंग अच्छी होगी। नाउ अगेन आई वॉन्ट टू टेल यू वाई द प्रोटेक्ट इंडस्ट्री डिजाइन, अ डिजाइन व्हाट मेक्स द प्रोडक्ट अट्रैक्टिव एंड अपीलिंग। तो अगर डिजाइन अगर है तो प्रोडक्ट को अट्रैक्टिव करता है, अपील करता है, और अपीलिंग होगी, अट्रैक्टिव होगी, तो उसको कमर्शियलाइजेशन वैल्यू ज्यादा होगी, उसकी मार्केटबिलिटी अच्छी होगी, उसका ट्रेडिंग अच्छा होगा, और अल्टीमेटली यू कैन अर्न द मनी फ्रॉम देम। और नाउ अगर आपके पास इस तरह का कोई डिजाइन है तो आप क्या करें, एनी पेटेंट ऑफिस, आईपीओ दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, जहां से भी आप बिलोंग करते हैं, जैसे आप दिल्ली में हैं तो दिल्ली पेटेंट ऑफिस आपका जुरिडिक्शन है, आप इसमें आइए, पेटेंट डिजाइन एप्लीकेशन रजिस्टर कीजिए, और वो सारे के सारे एप्लीकेशन एक ही ऑफिस है कोलकाता ऑफिस, वहां सेग्रीगेट होकर चली जाती है और वहां से आपको उसका प्रोसेसिंग स्टार्ट होता है। तो फाइल आप कहीं भी करेंगे लेकिन वो एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली चली जाएगी कोलकाता पेटेंट ऑफिस और वहां पे जाकर के आपका प्रोसेसिंग स्टार्ट होगा। ये कुछ फीस वगैरह है, अगर आपके पास डिजाइन अगर है तो नॉर्मल फीस है, जैसे आप इंडिविजुअल है तो इंडिविजुअल के लिए 1000 फीस है, जैसे आप बच्चे हैं इंडिविजुअल्स हैं तो 1000 फीस है, और कंपनी है जैसे आपका कॉलेज है तो उसके लिए आपको 4000 फी देना पड़ेगा। एंड दीज आर द सम फॉर्म्स व्हिच इज रिक्वायर्ड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टू फाइल, अगर आप डिजाइन एप्लीकेशन फाइल करते हैं तो ये सब आपको फाइल करना पड़ेगा उसके लिए। नाउ यहाँ पे मैं कुछ इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ जो सभी आईपीआर के लिए वैलिड है। पहली बात यह है, फर्स्ट प्रोटेक्ट देन पब्लिश। किसी भी इस तरह का आपके माइंड में कोई भी आइडिया है और उसका एक्सप्रेशन है, आइडिया नहीं, सिर्फ आइडिया का एक्सप्रेशन इन फॉर्म में, पेटेंट की फॉर्म में, इन्वेंशन है तो पेटेंट की फॉर्म में, और कॉपी आर्टिस्टिक वर्क है तो कॉपीराइट के फॉर्म में, अगर डिजाइन है तो डिजाइन की फॉर्म्स में, इस तरह का ट्रेडमार्क है, लोगो ब्रांडिंग कुछ है तो ट्रेडमार्क की फॉर्म में, इस तरह का कोई भी एक्सप्रेशन आपके माइंड में अगर है और उसका आप एक्सप्रेस कर रहे हैं उस इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का, तो सबसे पहले आप पब्लिश कीजिए, प्रोटेक्ट कीजिए, तब उसको मार्केट में लॉन्च कीजिए। पहली बात ये, वो डिजाइन रजिस्टर्स एप्लीकेशन दाखिल कर दीजिए, उसके बाद आप मार्केट में लॉन्च कर जाइए। ये जरूरी नहीं है कि आपको डिजाइन मिले जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बोलते हैं हाँ ये तुम्हारी डिजाइन है, तुम्हारा पेटेंट है, तब मार्केटिंग करो, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। पहले आप फाइल कर दीजिए, फिर जो करना आप कर सकते हैं। ये टेरिटोरियल राइट है, हमने आपको पहले बता दिया कि अगर इंडिया में पेटेंट लेंगे तो इंडिया में वैलिड है, बाहर में वैलिड नहीं है। रजिस्ट्रेशन कौन करता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करती है। राइट फॉर द लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम, कोई भी आईपी है उनका सबका लिमिटेड पीरियड के लिए आपको राइट मिलता है, एक्सक्लूसिव राइट। जैसे पेटेंट 20 इयर्स के लिए, डिजाइन 10 प्लस 5 इयर्स के लिए, ट्रेडमार्क 10 इयर्स प्लस 10 इयर्स एक्सटेंशन है, उसके बाद में कॉपीराइट मैंने आपको बताया 60 इयर्स और प्लस जो है होल लाइफ ऑफ द ऑथर्स प्लस 60 इयर्स है, ये चीजें हैं। दूसरी बात यह है कि अगर आपको ये आईपी मिल जाता है तो उसके लिए आपको जो है कुछ रिन्यूअल फीस, मेंटेनेंस फीस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को उसको लाइव रखने के लिए देना पड़ता है। और पेटेंट एजेंट्स, आपने अक्सर सुना होगा पेटेंट एजेंट होगा तभी हम जाकर के इसको एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। आप डायरेक्टली अगर आपके पास आईपी है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, तो आप डायरेक्टली भी एप्लीकेशन आप ऑफिस के अंदर फाइल कर सकते हैं। नाउ माय प्रेजेंटेशन इज ओवर, अब मैं आपके थोड़ी सी काम की बात करूंगा। वो काम क्या है, कैरियर अपॉर्चुनिटी। अगर आप में से कोई बच्चे या बच्ची अगर कैरियर अपॉर्चुनिटी बनाना चाहते हैं आईपीआर में, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट के अंदर अगर आप अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं। पहला, गवर्नमेंट जॉब। गवर्नमेंट जॉब क्या है, इसमें एग्जामिनर ऑफ पेटेंट एंड डिजाइन एक पोस्ट है। हमारी ऑफिस का सबसे इंटरिंग पोस्ट यही है, ग्रुप ए गस्टेड पोस्ट होता है, जो आप देख रहे हैं यहाँ पे एग्जामिनर्स ऑफ पेटेंट एंड डिजाइन, ये ग्रुप ए गस्टेड पोस्ट है। इसको कैसे आप दे सकते हैं, जब वैकेंसी हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। कौन दे सकते हैं, जो एमएससी क्वालिफाइड है, एमएससी आप हो सकते हैं तो आप दे सकते हैं। अगर एमएससी आप केमिस्ट्री से हैं या आप फिजिक्स से हैं या किसी भी सब्जेक्ट डिसिप्लिन से हो तो आप एमएससी अगर हैं तो आप दे सकते हैं। मिनिमम 55% मार्क्स चाहिए। इसका सिलेबस जो होता है वही होता है जो नेट जेआरएफ का सिलेबस है, वही सेम सिलेबस है इसका भी। आप ये एग्जाम क्वालिफाई करेंगे तो ग्रुप ए पोस्ट के ऊपर आपको अपॉइंटमेंट मिलेगी। दूसरी बात अगर है कि अगर आप लोग इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं,
तो बीटेक होना चाहिए, उसके इक्विवेलेंट डिग्री होना चाहिए। ऑलमोस्ट जितने भी मैक्सिमम जो डिसिप्लिन है बीटेक में वो हमारे यहाँ है। आप जब फॉर्म निकलता है वहाँ पे मेंशन होता है कि किस किस फील्ड में हमें वैकेंसी चाहिए, तो आप उसके अकॉर्डिंग अप्लाई कर सकते हैं। एग्जामिनर ऑफ ट्रेडमार्क बन सकते हैं। इसमें एक एक्स्ट्रा कर यह है कि आपको साइंस नहीं, कम से कम LLB जरूर होना चाहिए। यहाँ पे LLB रिस्ट्रिक्शन है ट्रेडमार्क का, आपको एग्जामिनर बनने के लिए कॉपीराइट का आप एग्जामिनर बन सकते हैं। ये तो हमारे ऑफिस के अंदर हुआ अपॉर्चुनिटी, ऑफिस के बाहर भी बहुत अपॉर्चुनिटी है। जैसे पेटेंट एजेंट बन सकते हैं, पेटेंट अटॉर्नी, आपने सुना होगा एडवोकेट। एडवोकेट कौन होते हैं? जो लॉ कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं वो एडवोकेट होते हैं। यहाँ भी इसी तरह का ये होता है, पेटेंट अटॉर्नी, पेटेंट एजेंट या पेटेंट अटॉर्नी कह लीजिए, एक ही चीज है। नाउ व्हाट आई वांट टू टेल यू, तो पेटेंट अटॉर्नी जो होते हैं हर आदमी नहीं बन सकता। पेटेंट अटॉर्नी वही बन सकते हैं जिनका साइंस में ग्रेजुएशन हो, और साइंस में ग्रेजुएशन होना मिनिमम एलिजिबिलिटी है, प्लस उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक एग्जाम कंडक्ट करती है जिसका अभी एग्जाम आया हुआ है। हमारे ऑफिस वेबसाइट आप विजिट कर सकते हैं। ग्रेजुएशन होना चाहिए साइंस में तो आप इस एग्जाम को दे सकते हैं। अगर आप एग्जाम क्वालिफाई कर जाते हैं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको रजिस्टर्ड पेटेंट एजेंट नोटिफाई कर देती है। उसके बाद किसी भी कंपनी में और किसी भी अटॉर्नी फॉर्म में आप ज्वाइन करके हैंडसम सैलरी अर्न कर सकते हैं। एक ऑप्शन तो ये है, इस तरह से आप ट्रेडमार्क एजेंट भी बन सकते हैं। दूसरी बात यह है कि कभी आजकल जो बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूशंस है, जो कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, सब जगह जो R&D है, वहां पे आजकल IPR सेल बनता है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी सेल। उसमें क्या होता है, IPR सेल के अंदर एक तो काम ये होता है कि जनरली साइंटिस्ट जो रिसर्च करते हैं उनमें क्या होता है, उनको उतना अवेयरनेस नहीं होती कि हमको किस फील्ड में रिसर्च करना है, या हो सकता है कि डुप्लीकेशन ऑफ वर्क हो रहा है। तो जो पेटेंट अटॉर्नी होते हैं उनको बतलाते हैं कि आप इधर रिसर्च ना करें, यहाँ तक रिसर्च हो चुका है, आप इस डायरेक्शन में रिसर्च को घुमाएं, सो दैट कि आपको इन्वेंशन नोवेल होगा और आपको पेटेंट मिल सकता है। तो ये जो IPR एनालिस्ट है ये काम करते हैं, कभी कभी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करने में भी मदद करते हैं। जैसे टेक्नोलॉजी ट्रांसफर का मतलब यह हुआ, किसी कंपनी को बेचा जा रहा है, सोल्ड आउट हो रहा है, उसके पास पेटेंट है, IPR है, तो उसका रियल इवोल्यूशन कितना होगा, कितना प्राइस होना चाहिए, इन सब काम करने में IPR एनालिस्ट मदद करता है। तो आजकल ये जो IPR एनालिस्ट का पोस्ट है बहुत ही हैंडसम सैलरी इसके अंदर में, और बहुत ही लुब्रिकेटिव पोस्ट है। बहुत सारे बच्चे जो एक्सपर्ट है इन फील्ड में IPR में वो कैरियर बना सकते हैं और आप देख सकते हैं। ये छोटा सा ब्रीफ आइडिया है हमारे ऑफिस के बारे में। यहाँ पे एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये RGNIPM, राजीव गांधी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ये मैनेजमेंट, राजीव गांधी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी एंड मैनेजमेंट सिस्टम है, इसके अंदर क्या ये कॉलेज है, नागपुर के अंदर में है। आप इसके अंदर जो है आप कोई भी IPR रिलेटेड कोई कोर्स करना चाहते हैं, ऑनलाइन कोर्स करना चाहते हैं या ऑफलाइन कोर्स करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे किसी भी IPR पे, चाहे वो पेटेंट पे हो, ड्राफ्टिंग सीखनी है, पेटेंट क्या होता है, इस तरह की कोई चीज, इन्वेंशन के बारे में जाननी है आपको, तो इस तरह का कोई भी IPR रिलेटेड अगर आपको टॉपिक पढ़नी है या सर्टिफिकेट कोर्स करना है तो आप इस इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कर सकते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंस्टीट्यूशन है। ये स्लाइड हमारी जो 4 लोकेशंस पे जो बिल्डिंग्स हैं आप उनको देख सकते हैं, ये हमारा ऑफिस है। नाउ अब इसमें जो भी बात मैंने आपको बतलाई उसमें छोटा सा क्विज टाइप का एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा, अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप जो है हमको मैसेज कर सकते हैं। इसमें जो बच्चे फर्स्ट करेंगे उनको हम लोग अलग से सर्टिफिकेट इशू करेंगे क्विज प्रोग्राम के लिए। तो 4-5 स्लाइड या 10 स्लाइड के आसपास कुछ क्वेश्चन है, मैं चाहूंगा कि आपसे आप इसमें पार्टिसिपेट करें। अभी तक जो मैंने बतलाया उसको समराइज कर देता हूँ। समराइज में मैंने आपको 5 IP के बारे में बतलाया, पेटेंट के बारे में बतलाया। सर स्टूडेंट को ये बताना है कि चैट बॉक्स जो है वो एनेबल कर दिया है, तो स्टूडेंट जो है वो अपने आंसर क्या कहते हैं चैट बॉक्स में ही मेंशन करें, ठीक है सर? ओके ठीक है, कंटिन्यू सर। ओके सर, तो मैं आपको ये बता रहा था कि जो पेटेंट है वो इन्वेंशन के लिए मिलता है, उसके बाद कॉपीराइट आर्टिस्टिक वर्क के लिए मिलता है, डिजाइन अच्छी डिजाइन के लिए मिलता है, उसके बाद ट्रेडमार्क किसी लोगो ब्रांड के लिए मिलता है, और ज्योग्राफिकल किसी खास एरिया पर कोई चीज फेमस है उसके लिए मिलता है। तो इन बात को दिमाग में रखते हुए जो क्वेश्चन है आप उनका आंसर कीजिएगा। पहला क्वेश्चन यह है कि इसके अंदर ये जो पजल्ड है इसमें क्या क्या IP आपको ट्रेडमार्क के रूप में आपको नजर आती है, कुछ भी समझ में आता है तो आप उसका आंसर कर सकते हैं, क्या क्या नजर आती है। वेरी गुड, कुछ लोग टाटा कह रहे हैं, अमूल कह रहे हैं, बबूल कह रहे हैं, पेप्सी, अमूल, सो वेरी गुड ARSD, बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं आप लोग, एक्सपेक्टेशन के बियॉन्ड आंसर कर रहे हैं, तो बहुत बेहतरीन आंसर कर रहे हैं आप लोग सब लोग। लगभग जितने लोगों ने बतलाया ये सबका सही आंसर मुझे लग रहा है, सो इट इज़ डिफिकल्ट फॉर मी टू एनालाइज। तो हम ये चाहेंगे कि सबको अगर इस तरह के
क्विज का सर्टिफिकेट मिल जाए तो आई विल बी हैप्पी, आई विल डिस्कस विद माय कलीग्स कि क्या पॉसिबल हो सकता है। सो लेकिन चूंकि सब लोगों ने लगभग जितने भी मैसेज कर रहे हैं एक भी गलत नहीं है, सब सही आंसर कर रहे हैं, इसमें सब पास है मेरी तरफ से। और इसका आंसर जैसे आपने जो बताया वो सब भी है, पेप्सी है, लक्स आपने बताया, अमूल बताया, सब है, इसमें ब्रांड का नाम है, ये फेमस ट्रेडमार्क है। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट विच टाइप ऑफ आईपी प्रोटेक्ट्स द पेंटिंग पेंटेड बाय द आर्टिस्ट। बच्चों अगर ध्यान से सुनोगे तो जो मैंने बातें आपको बताई उसी में इसका आंसर है, इवन क्वेश्चन में इसका आंसर छिपा हुआ है। विच टाइप ऑफ आईपी प्रोटेक्ट्स पेंटिंग पेंटेड बाय द आर्टिस्ट। अगर कोई आर्टिस्ट है तो किस चीज में प्रोटेक्शन लेगा, कॉपीराइट में, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन में, पेटेंट में, डिजाइन में, ट्रेडमार्क में, किसमें लेगा। कुछ गलत आंसर है, डिजाइन नहीं होगा। हमने अभी बताया कि आर्टिस्टिक वर्क है, आर्टिस्टिक वर्क के लिए, आर्टिस्टिक वर्क कोई ड्रामेटिक है, कोई बुक लिखता है, ये सब पेंटिंग आर्ट है या आर्टिस्टिक वर्क है, इसके लिए आपको बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर बताया, कॉपीराइट आपको इसका सही आंसर है। तो अगर आपके पास कोई आर्टिस्टिक वर्क है तो कॉपीराइट में जाएंगे आप। व्हाट प्रोटेक्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट प्रोटेक्ट द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्रिएटेड बाय द फैशन डिजाइनर्स। प्लीज गिव द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन। व्हाट प्रोटेक्ट द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज, व्हाट प्रोटेक्ट द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्रिएटेड बाय द फैशन डिजाइनर्स। नाम में ही जाहिर है, अगर कोई फैशन डिजाइनर तो क्या करेगा, डिजाइन करेगी कपड़े का, तो उसको डिजाइन के लिए जाना चाहिए, आईपी, दैट इज द आईपी, वो भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है और वो डिजाइन के अंदर जाएगा। सो आई एम वेरी हैप्पी, आई एम ओवरवेलम्ड रिस्पॉन्स बाय द एआरएसडी कॉलेज स्टूडेंट्स। बहुत अच्छा नॉलेज है आपको मतलब आईपी के बारे में। सो आई रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू क्रिएट सच टाइप्स ऑफ आईपी एंड देन यू विजिट आवर ऑफिस फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ योर राइट। नाउ व्हाट प्रोटेक्ट द एडवांस डिस्क ब्रेक फॉर ए बाइक डेवलप बाय द इन्वेंटर्स। अगर कोई इन्वेंटर्स, नाम ही जाहिर है, मैंने कहा इन्वेंशन के लिए पेटेंट इन्वेंशन के लिए मिलता है। वेरी गुड, एक्सलेंट आंसर्स, सब लोग सही बता रहे हैं इसका, मेरे बोलने से पहले ही आंसर बता रहे हैं, पेटेंट, पेटेंट इज द राइट आंसर्स। क्योंकि यहाँ पे क्या है, कोई बाइक में एडवांस डिस्क ब्रेक है, ये क्या किया, ये टेक्नोलॉजी में इंप्रूवमेंट है, ये टेक्नोलॉजी को जो है ना, एक नई टेक्नोलॉजी लाया, उससे जो है आपको इन्वेंशन क्या होगा और इन्वेंशन जो है वो पेटेंट मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच ऑफ दीज इज ए ज्योग्राफिकल इंडिकेशन। इनमें से कौन सा ज्योग्राफिकल इंडिकेशन है। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन में मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि ज्योग्राफिकल इंडिकेशन क्या होता है, किसी खास पर्सन का नहीं होता, किसी एरिया का होता है, एरिया की फेमस चीज होती है, देन यू गो फॉर द ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस। वेरी गुड, एक्सीलेंट, नागपुर का ऑरेंज इज द ज्योग्राफिकल इंडिकेशंस, आई एम प्राउड ऑफ यू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट ट्रेडमार्क प्रोटेक्ट्स, व्हाट डज अ ट्रेडमार्क प्रोटेक्ट्स। ट्रेडमार्क क्या प्रोटेक्ट करता है, एन इन्वेंशन को प्रोटेक्ट करता है, एन इन्वेंशन नहीं, आप बताइए जल्दी से आंसर बताइए फिर मैं बताता हूँ। Logos, very good, excellent. Rohan शायद I think सबसे पहले answer किया Rohan ने। तो what or does a trademark protects? An invention, a work of art, logos, name and brands. तो the right answer will be logos, name and brands. And now ये question का answer तो आप सब लोग बताइए मेरे बिना बोले हुए। How long can a patent last? Very good, excellent, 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 excellent. 60 years बेटा wrong answer है, जिसने भी 60 answer दिया है वो गलत answer है। 60 years अभी मैंने बताया था किसके लिए मिलता है, मरने के बाद ऑथर्स के कॉपीराइट के लिए 60 इयर्स है। पेटेंट इज गिवन फॉर द ओनली मोनोपोली राइट है, 20 इयर्स के लिए दिया जाता है। वेरी गुड, ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है बट पढ़िए और समझिए, क्विक आंसर देने की कोशिश कीजिए। इफ यू राइट ए ओरिजिनल स्टोरी, अगर कोई ओरिजिनल स्टोरी लिखते हैं, व्हाट टाइप ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी गिव यू द राइट टू डिसाइड हु कैन मेक और सेल अ कॉपी। चूंकि आपकी प्रॉपर्टी है तो आप डिसाइड करेंगे, किस राइट में डिसाइड करेंगे ये आपको आंसर बताना है। जब कभी ओरिजिनल स्टोरी लिखते हैं, आर्टिस्टिक वर्क है, स्टोरी लिखना, नॉवेल लिखना, पेपर लिखना, बुक लिखना, रिव्यू आर्टिकल्स लिखना, ये सभी के सभी चीजें जो है आपके काम आने वाली है डियर फ्रेंड्स, बच्चों आपके काम आएगी। आप बुक लिखो, नॉवेल लिखो, कुछ भी लिखो, कुछ ना कर सके तो अपनी जो चीज बनाए हो आर्टिस्ट उस पर लिख के सील लिख के गोल घेर दो और उसमें बताओ कि ये मेरा कॉपीराइट, ऑटोमेटिक कॉपीराइट हो जाएगा। और दूसरे की भी चीज कभी कॉपी मत कीजिए, क्योंकि अगर कॉपी करते हैं तो आई ऑल्सो वॉन्ट टू डिस्कस विद द प्रोफेसर ऑल्सो हु इज लिसनिंग बाई माई लेक्चर्स। तो मैं आपसे कहता हूँ कि अगर आप कोई कंटेंट उठाना चाहते हैं तो आप उठाइए, कोई दिक्कत नहीं है। उस स्लाइड पे उस सोर्स का नाम लिख दीजिए कि हमने यहाँ से लिखा है। विदाउट सोर्स इफ यू आर यूजिंग सम कंटेंट एज सच देन यू विल बी इन द सीवियर कॉन्सिक्वेंसेस। तो अगर आप जैसे इंटरनेशनल फोरम पे जाते हैं या नेशनल फोरम पे भी कहीं भी जाते हैं, कुछ भी स्पीच देते हैं, कुछ बोलते हैं, तो आप किसी बुक का रेफरेंस लिख दीजिए, फिर कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब आप टीचिंग कर रहे होते हैं तो आप कुछ भी पढ़ाइए, कुछ भी कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप जब उसी चीज को कमर्शियलाइज करेंगे यानी नोट्स बना के बेचेंगे तब आप प्रॉब्लम में फंस सकते हैं बिना सोर्स के दिए हुए। जैसे आप कोई चीज आप इस्तेमाल करना चाहते हैं, जैसे आप कोई फिगर लेना चाहते हैं, कोई ड्राइंग लेना चाहते हैं, कोई एनएमआर डाटा लेना चाहते हैं,
तो आप क्या करें, जो सोर्स है उनसे परमिशन ले लें और परमिशन लेने के बाद उसको यूज कर लें। कभी कभी लोग एकेडमिक के लिए दे देते हैं, कभी कभी पैसा भी डिमांड कर लेते हैं, तो जैसा है उसके हिसाब से आप कर सकते हैं। नाउ इमेजिन, लास्ट क्वेश्चन, आई थिंक वन और टू क्वेश्चन और होंगे। इमेजिन ए क्रिकेटर सेट अप हिज ओन कंपनी टू सेल हिज ओन रेंज ऑफ क्लॉथ्स। आप बता सकते हैं कि क्रिकेटर क्या है। जैसे आजकल जानते हैं, जैसे आप महेंद्र सिंह धोनी अभी बहुत सारे काम कर रहे हैं, सलमान खान बहुत सारी कंपनी एस्टैब्लिश कर रहे हैं, तो अगर ये सब लोग हैं तो ये किस में आएंगे? आपने डिजाइन आंसर किया, गलत बात है, क्योंकि सलमान खान और उसके बाद क्या बोलते हैं कि आप महेंद्र सिंह धोनी, इस तरह के लोग किसी चीज का मोहताज नहीं है, उनकी एक ब्रांड है, उनका नाम ही एक ब्रांड है, तो उसके लिए ब्रांड वैल्यू दिखती है। तो इसके लिए आपको कहाँ जाना चाहिए? ट्रेडमार्क में जाना चाहिए, खुद वो ट्रेडमार्क, वो अपने आप में एक ब्रांड है, तो ट्रेडमार्क ले जाना चाहिए। इफ ए कंपनी डेवलप ए न्यू टेक्नोलॉजी दैट इंप्रूवमेंट्स इट्स इन ओन प्रोडक्ट, व्हाट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी? सो जाहिर सी बात है, कोई भी चीज अगर इन्वेंशन करती है तो उसके लिए पेटेंट मिलना चाहिए। सो दैट्स ऑल, विद दिस आई वांट टू टेल यू थैंक यू ऑल गाइस। जितना मुझे रिस्पॉन्स ARSD कॉलेज से मिला, आई एम वे ओवरवेल्म्ड, बहुत खुशी हो रही कि बच्चों ने इतना इंटरेक्टिव सेशन बनाया और सब लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया। आई रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू डियर फ्रेंड्स, यू आर द रियल क्रिएटर ऑफ द IP। आप इस देश के विधाता हैं, आप चाहें तो दुनिया बदल सकते हैं, और आप बदलेंगे, हमारा समाज बदलेगा, हमारा देश बदलेगा, हम भी बदलेंगे, सब साथ साथ बदलेंगे। आप अपनी IP को पहचानिए, अपनी प्रॉपर्टी को पहचानिए, और जो प्रॉपर्टी आपका है उसको एक्सपोज कीजिए। ये हमारे लिए गाड़ी बंगला घोड़ा हमारे लिए प्रॉपर्टी नहीं है, हमारी ये IP प्रॉपर्टी है। जितना IP आपके पास होगा, देश भी बढ़ेगा, आप भी बढ़ेंगे, सब बढ़ेगा, इकोनॉमिक GDP। जितनी भी डेवलप कंट्री, आप उनको एनालिसिस कीजिए, उनके बच्चे कितने IPR में सजग है। हमें बताते हुए फख्र है, खुशी महसूस होती है कि हमारे बच्चे बहुत टैलेंटेड है। जैसे अभी 10 मिनट के लेक्चर, आधे घंटे लेक्चर में आप इतनी आंसर कर सकते हैं, तो क्या आप IP को पहचान नहीं सकते? आप कुछ भी कर सकते हैं, बट जरूरत इस बात की है कि आप अपने आप को एनर्जाइज रखें, कोशिश करें, नया करने की कोशिश करें, किसी की कॉपी ना करें, किसी फ्रेंड्स का कोई आइडिया तो चुराए मत, उसको सपोर्ट करें, उसको मोरल वैल्यूज की बढ़ाएं, आप भी कोशिश करें कि हमें आगे जाना है। विद दीज वर्ड्स आई वांटेड टू हैंड ओवर दिस सेशन टू द अनिल सर और शंकर सुनन सर। थैंक यू सो मच सर फॉर शंकर सर, आप कंटिन्यू करें। हाँ, मैं कर लेता हूँ। थैंक यू सो मच सर, आपका सेशन काफी इंटरैक्टिव था, एंड जो मैंने स्टूडेंट्स का रिस्पांस देखा, बल्कि मुझे मेरा भेजा हुआ मैसेज देखने में ही 15 से 20 मिनट लगे, इतना अच्छा बच्चों का रिस्पांस था आपके प्रोग्राम के प्रति। तो रियली थैंक यू फॉर दैट सर। एंड स्टूडेंट्स, इफ यू हैव एनी क्यूरीज, यू मे राइट इन द चैट बॉक्स, और यू मे राइट इन द चैट बॉक्स, मैंने चैट बॉक्स ओपन कर दिया सबके लिए। अभी तो, एक क्वेरी आया बच्चों का कि सर अगर ये PDF बना के भेजे तो आई विल सेंड टू द अनिल सर, आप चाहे तो बच्चे को सर्कुलेट कर सकते हैं PDF बना के, नो इश्यू सर। जी, एंड स्टूडेंट्स हम एक चीज और बता रहे हैं कि ये जो प्रोग्राम है, ये प्रोग्राम आज शाम तक, बिकॉज कंप्लीट होने के बाद इसको हम YouTube में शेयर कर देंगे, तो जिनको भी रिविजिट करके देखना होगा इसको, यू कैन ऑलवेज डू दैट, ठीक है। एंड मेरे पास जो जो स्टूडेंट्स को मैंने अभी लिंक भेजा, फिर से भेज रहा हूँ मैं, इसमें अगर आप अपना पार्टिसिपेशन के लिए आप अपनी डिटेल्स भर देंगे तो यू गेट द पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट, और अगर आप इसमें अपनी ईमेल आईडी डाल देते हैं तो वी विल सेंड यू द PDF इन द ईमेल, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट्स ये फॉर्म भर देंगे उन सबको पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट मिलेगा ही मिलेगा, एंड ऑब्वियसली आपको जो उसका प्रेजेंटेशन का PDF वो भी मिल जाएगा। नाउ द सेशन इज ओपन फॉर क्वेश्चंस फ्रॉम द स्टूडेंट्स एंड द पार्टिसिपेंट्स। अगर कोई है जिनको कुछ पूछना है, यू मे राइट इन द चैट बॉक्स, बिकॉज सर मैं दूर तक देख पा रहा हूँ, सिर्फ आपके लिए कॉम्प्लीमेंट्स हैं, कोई भी एक भी क्वेश्चन नहीं है। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच, इट्स माय प्लेजर सर। आपके बच्चे बहुत अच्छे हैं सर, बहुत अच्छा रिस्पांस किया, आई एम वेरी हैप्पी। मैंने लगभग बहुत सारे सेशन किए हैं, बट इतने स्ट्रॉन्ग बच्चे मैंने बहुत कम ही जगह देखे हैं, जो इतने, एक तो IP के बारे में आप जानते ही हैं, बट उसके बाद बच्चों का रिस्पांस अगर अच्छा लगता है तो मुझे थोड़ा सा खुशी होती है कि व्हाट आई हैव डिलीवर्ड इट इज बेनिफिशियल फॉर देम, बिकॉज हमारे विधाता तो वही है, सारे करता धरता तो यही है। ये अगर अच्छे होंगे, इनको IP नॉलेज अच्छा होगा, तो हमारा कंट्री आगे बढ़ेगा, मेरा ये मानना है सर। पैंडेमिक के कारण बस बच्चे आ नहीं पा रहे फिजिकली, नहीं तो ये बच्चे अभी डन रियली वंडर्स हियर, अभी इनका पार्टिसिपेशन सब देख पा रहे होंगे, इतने एनर्जी है। यस सर, काफी ओवरवेलमिंग रिस्पांस है मुझे लगा अभी तक। सर एक बच्चे का क्वेश्चन आया है, रेणुका सोनी का। हां सर, आप पढ़ के बता सकते हैं? या सर, आई हैव मेड अ लोगो फॉर माय NGO, इट इज नॉट एस्टैब्लिश्ड येट, but the logo was ready, can I register it or not? Yeah, you can register, no problem sir, you can register, let the office decides.
आपके पास अगर कुछ भी इस तरह का इन्वेंशन है, कोई आइडिया है, कुछ लोगोस है, तो आप यू कैन गो फॉर, बस थोड़ा सा आप एक बेसिक सर्च कर लें कि इससे मिलता जुलता लोगो और कोई किसी का है या नहीं है। तो चेंजेस होने चाहिए, जैसा मैंने आपको बताया कोई भी चीज आप करते हैं तो उसमें थोड़ा आपका इनोवेटिव दिखना चाहिए। तो इसके लिए थोड़ा सा आप उसको पहले थोड़ा सर्च कर लें कि इस तरह का कोई सिमिलर लोगो वगैरह कहीं आपके जो नॉलेज में है, कहीं है या नहीं है। अगर आपको लगता है कि यूनिक है तो यू प्लीज गो प्रोसीड फॉर द रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। एंड वो दिल्ली पेटेंट ऑफिस द्वारका सेक्टर 714 के अंदर में ये ऑफिस है, आप वहाँ पे आप आ भी सकते हैं या आप किसी फ्रेंड्स के थ्रू भी फाइल कर सकते हैं। कोई जरूरी नहीं है अटॉर्नी हायर करें, खुद ही बहुत ऑफिस हमारा, आप एक बार आके देखें। इंडिविजुअल्स के लिए, बच्चों के लिए बहुत ही, खास करके आप अगर आएंगे तो मुझे बहुत खुशी होगी, आप बताएं कि हम फना के स्टूडेंट्स या आरएसडी कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, बहुत खुशी होगी। एवरीबॉडी विल गिव यू अ ह्यूज अप्लॉज, बिकॉज चूंकि रियल क्रिएटर्स, अगर आप इस उम्र में, अब इतने छोटे बच्चे अगर हो करके आप इस तरह का कुछ सोचते हैं तो वी शुड अप्रिशिएट यू, तो प्लीज कम एंड फाइल द योर लोगो, नो प्रॉब्लम। सर हम कोशिश करेंगे एक बार स्टूडेंट्स का फील्ड ट्रिप करवाने का। ठीक है सर, आप जरूर आए एक बार, मैं जब भी आए तो आप मुझसे बताते हैं एक बार, हम ऑफिस से परमिशन लेकर, फिर कोई दिक्कत नहीं है सर, आप कर सकते हैं। जी जी, सुधांशु बेटा आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, दिस फॉर्म इज फॉर आवर कॉलेज एंड देर आर टू मोर कॉलेजेस जिनका एमओयू हो रखा है हमारे कॉलेज के साथ में, तो दैट मीन्स वो भी हमारे कॉलेज के इक्विवेलेंट बच्चे ही हैं। सो दिस फॉर्म जो मैं शेयर किया है दैट इज फॉर ऑल द स्टूडेंट्स ऑफ आवर कॉलेज एज वेल एज अदर टू कॉलेजेस। एक क्वेश्चन और आया है सूरज सिंह की तरफ से, इफ अ पर्सन डाइज लीविंग बिहाइंड हिज कॉपीराइट्स एंड हिज ऑर्गेनाइजेशन कैन एंड हिज ऑर्गेनाइजेशन एंड कैन हिज ऑर्गेनाइजेशन क्लेम हिज कॉपीराइट आफ्टर दैट। उसके पहले वो करते हैं, वो सर्टिफिकेट इशू करते हैं कि हु विल बी माय लीगल रिप्रेजेंटेटिव, तो वो पहले ही बता जाते हैं। जनरली उनका अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है तो उनके बच्चे जो वाइफ होती है उनको ये हक होता है, तो अगर उनसे परमिशन लेना पड़ेगा, ऑर्गेनाइजेशन नहीं ले सकता। अगर ऑर्गेनाइजेशन के नाम पे है तो हो सकता नहीं, जैसे अगर आप प्रोफेसर हैं, खुदा का मैं प्रोफेसर हूँ, अगर मैं डाइट कर जाता हूँ, मेरी बुक है, तो ऑटोमेटिकली मेरे बच्चों को उसकी वैलिडिटी जाएगी, अनलेस और अनटिल उसमें आपको कोई, हमने किसी को और वो लीगल राइट नहीं दे रखा है, तो ऑटोमेटिकली उनके जो पर्सन है उनको मिलेगा, ऑर्गेनाइजेशन को नहीं मिलेगा। अगर वो डिनाई करते हैं या अपनी लाइफ में उन्होंने इस तरह कोई एमओयू कर चुका होता है उनके साथ कि हाँ हम हमारे डिसीज होने के बाद इनको मिलेगा, तब ही उनको मिल सकता है, अदरवाइज ये राइट फैमिली का होता है। सर आई थिंक अभी और कोई वो क्वेश्चंस नहीं है। सर मेरी एक रिक्वेस्ट, एक बार आपकी ईमेल आईडी आप शेयर कर देंगे या मैं कर दूंगा? Question ये है कि if someone due to some reason fails to register his intellectual property and someone else registers it, what option does the law provide him or her to retain back the piece of work? तो उसके बाद आप कहते रह जाए कि मेरा है, मेरा है, nobody is going to listen. तो इसलिए मैंने आपसे कहा, इसलिए मैंने आप अगर मेरी स्लाइड सुन रहे होंगे तो मैंने बार बार इन्फेसिस किया, कोई अपना क्लोज भी क्यों ना हो उससे आप इन्वेंशन को थोड़ा सा बचा के रखें। कुछ चीजें होती है जहाँ प्राइवेसी होती है कि हाँ ये मैं काम कर भी रहे हैं, तो बिल्कुल रियल आइडिया किसी से मत शेयर कीजिए कि ऑन विच प्रोजेक्ट आई एम वर्किंग। अक्सर होता है लैब में इस तरह की चीजें देखी जाती है, मतलब खास करके आप वहाँ पे क्लोज होते हैं और आपका जानकार होता है, तो हालांकि लैब में एक डर रहती है कि हाँ ठीक है, मतलब सब लोग साथ काम कर रहे हैं, लोग क्या कहेगा, बट कभी कभी ऐसी चीज हो जाती है। तो अगर आपके पास बाबू इस तरह की कोई बात है, अगर कोई पब्लिश हो गया एक बार और किसी ने कर लिया अपने नाम से, तो यू कांट। अगर हाँ एक चीज और है कि मान लीजिए कि अगर आपने कभी कभी लैब नोटबुक पे डेट मेंशन किया है कि हम इस डेट को रिएक्शन कर चुके हैं, अगर आप साबित कर पाते हैं कि इस डेट से पहले मेरा ये था, तब शायद कुछ बात बने, अदरवाइज इट इज वेरी इम्पॉसिबल फॉर द गवर्नमेंट टू टेक सच टाइप्स ऑफ एक्शन अगेंस्ट दैट पर्सन हु इज टॉलरिंग यू। जब तक इसीलिए तो कहते हैं राइट जरूरी है, प्रोटेक्शन जरूरी है, सबसे पहले आप प्रोटेक्ट करें उसके बाद जो काम करना करें। तो प्लीज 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 थोड़ा सा ध्यान रखें कि अपना इन्वेंशन या अपना जो आईपी है किसी से शेयर ना करें। थैंक यू सर, मैं एक बार यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी फिर से शेयर कर दे रहा हूँ, अगर कुछ करेक्शन तो को बता दीजिए सर, मैंने चैट में डाल दिया आपका ईमेल आईडी, देख लीजिए एक बार आप सर। ये मेरा पर्सनल ईमेल आईडी है, मैंने शायद अभी आपको वो दिया है सर,
दिस इज matiq.ipu@nic.in इज माय ऑफिशियल आईडी। मैं एक बार फिर से आपको शेयर कर देता हूं सर। अनिल जी आप शेयर कर दीजिए अगर आप कर पा रहे हैं तो मेरे पास सर। ये मैं कर दिया, देखिए सर अभी आ गया होगा matiq.ipu@nic.in। दिस इज माय ऑफिशियल। सर आपने चैट पे मेंशन करा क्या, चैट बॉक्स पे मेंशन करा क्या? चैट पे भेजा है सर। ये अनिल सर के पास है, आप वहां से ले सकते हैं सर, नो इशू। हाँ अनिल जी अगर आपके पास में, आप पे डाल दीजिएगा चैट बॉक्स में, ठीक है सर? जस्ट मैंने ऐसे चैट बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां से देख सकते हैं सर। जी वैशाली चौधरी बेटा आपका क्वेश्चन है कि क्लास एंड सेक्शन क्या है। तो सपोज इन केस आपका सेक्शन एबीसी कुछ है या फिजिकल साइंस के अगर आप बच्चे हैं तो उस तरीके से सेक्शन होते हैं उसमें कि इलेक्ट्रॉनिक्स वो चीज ऐसे बात कर सकते हैं, ठीक है? वो तो आप कर लीजिए, मेन आपका वो रहेगा, ठीक है? कैन हैव इट, नो इशू। अगर आपको आईपी से रिलेटेड कुछ भी अगर आप इस तरह का फाइल करते हैं या कोई प्रॉब्लम है तो आप अनिल सर से बात कर सकते हैं, मेरा नंबर उनके पास है। तो आप जब भी आप आईपी ऑफिस आए द्वारका सेक्टर 14 एक बार मुझे जरूर कॉल कर दीजिएगा। जब भी इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम होगा आई विल ट्राई टू सॉल्व द प्रॉब्लम ऑफिस से बात करके या जैसे भी हो, मैं आपका प्रॉब्लम टेक इन द नोटिस एंड हेल्प करने की मैं कोशिश करूंगा। ठीक है सर। फिर अब ये कर लेते हैं अनिल जी, आई इनवाइट डॉक्टर माय कोलीग डॉक्टर अनिल कुमार अकलोत्रा टू गिव द वोट ऑफ द थैंक्स। एंड मैं रिक्वेस्ट करता हूँ जितने भी स्टूडेंट्स हैं कि आप सबने अगर ये फॉर्म भर दिया है तो आप यू कैन फिल द फॉर्म विद द पर्सनल आईडी और ऑफिशियल आईडी, आप फॉर्म भर दीजिए। और जो जो स्टूडेंट्स फॉर्म भर देंगे उनको मैं प्रेजेंटेशन का पीडीएफ अलॉन्ग विद मिस्टर एमडी अतिकुल्ला सर का जो वो है हमारा ईमेल आईडी, मैं कॉन्टेक्ट शेयर कर दूंगा। तो इफ यू हैव एनी मोर क्यूरीज अपार्ट फ्रॉम व्हाट हैज बीन आंसर्ड वो आप मेल से पूछ सकते हैं। इज इट फाइन सर? यस सर, यस सर, नो प्रॉब्लम। ठीक है तो हम ये कर देते हैं। नाउ आई इनवाइट माय कोलीग डॉक्टर अनिल कुमार कलोत्रा टू गिव द वोट ऑफ द थैंक्स एंड कंक्लूड द प्रोग्राम। प्लीज आइए सर। ओके, थैंक यू सो मच सर। सर मैं ये बताना चाहूंगा कि यहाँ पर मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो है वो फर्स्ट ईयर के ही हैं, तो अभी उन्हें इतना क्या कहते हैं, मैं एक बात ये भी बताऊंगा फर्स्ट ईयर को कि इन केस अगर आपके पास कोई भी आइडिया है, हमारे कॉलेज में बिजनेस इंक्यूबेटर सेंटर है जिसके कन्वीनर डॉक्टर शंकर सुब्रमण्यम है, तो अगर किसी भी तरह की तुम्हें कोई प्रॉब्लम होती है तो कॉलेज विल सपोर्ट यू इन एनी टाइप ऑफ रिगार्डिंग, कोई भी आपका न्यू आइडिया है या तुम्हें पेटेंट के रिगार्डिंग है तो वी विल डेफिनेटली हेल्प। ओके, और दैट्स अ वंडरफुल टॉक सर। और क्या कहते हैं, एक डॉक्टर राम किशन है वो भी जुड़े हुए हैं, इन्होंने 2 साल पहले आईपीआर के रिगार्डिंग ही टॉक दी थी, तो हम सर कोशिश करेंगे कि हम हर साल ऐसी ही टॉक करवाएं ताकि बच्चों को पता तो चले कि एमएससी में के बाद और हाउ टू डेवलप and how to get a job regarding the patents. So that's a wonderful talk and wonderful session, sir. So on the myself, Dr. Anil Kumar, on the behalf of TBI member, I extended a vote of thanks for our today webinar speaker, Mohammed Atiqullah sir, for such a wonderful and fruitful talk. I hope all the students get more information about the Indian patent. So I would like to thanks our principal sir, Dr. Gyantosh Kumar Jha, for his guidance. Also, I would like to thanks our IQAC convener, Dr. Vinita Tuli, and TBI convener, Dr. Shankar Subramaniam, organizing committee member and technical team for smoothing their conducting of program. So thank you so much, sir, for giving me a valuable time for our college. Okay, sir. Thank you so much, sir. Ravinder ji.